I'm here. Don't worry, we're not going to take the luck away from you too, क्योंकि हम ये मैच आपको लाइव दिखाने वाले हैं from ball one to the last ball, till the last bit of action to the presentation, because it's going to be a fantastic match. Kerala Strikers versus Chennai Rhinos. दोनों टीम्स बहुत ही बढ़िया खेल रहे हैं अभी तक. And you know what? यहाँ पर मुझे लगता है कि slight advantage है होम टीम Kerala के लिए, because they really are here to prove a point amongst the electrifying noise. अगर आपको सुनाई दे रही है, Charu is right there, right in the middle of all the action. Let's go to him right away. Fantastic atmosphere here in Kochi. In the evening, the temperatures may have cooled, but let me assure you, the heat is on. We're ready for the toss for this final match. To my right, beginning with our mascot Yamraj of Goa Nico Fix. And then, of course, we've got Jason from the Kerala Strikers co-owners. We've got Gaurav Malik, the Daikin, from Daikin, the principal sponsor of Kerala Strikers. I'm sure they'll be grateful to you. We've got Srikanth Babu, the owner of the Chennai Rhinos. We've got Mr. Ramesh Rao, the match referee, and the two captains. Further to my right, Vishal, the captain of the Chennai Rhinos. And next to me, Rajiv Pillai, the captain of the Kerala Strikers. Okay, Rajiv will toss the coin. Vishal will call nice and loud. Here we go. Tails is the call. It's head. And it is heads. Apologies, Vishal. And congratulations, Rajiv. You win the toss. What would you like to do? We're going to bat first on the surface. Any particular reason? It's going to keep low as the time goes by. So we're going to bat first. All right. You know, I have so many questions, but I will ask you. What about the crowd support today? Terrific volume of support. In fact, Kochi is always amazing. I thank everyone for the support. We need to keep on supporting us all the way. Thank you. I think it's a very important time now, Rajiv, for one or two nice lines in the local language just for your supporters. Ellarum support cheyidondirikkalam ennala jeikkan pattu. Please. Thank you. Okay, two matches, two last ball finishes. What is the plan today to get how much? We're not planning to go to the last ball this time. Anyway, it's a match. We know it's the day's game. So we're going to fight anyway. We're not planning to finish it until the last ball so that the heartbeat of our fans will go up. All right. Good luck to you and your team. And I know you're up against some very tough opponents who won the CCL twice. Vishal, bad luck with the toss. You will be bowling first because they're batting. Does that suit you? Yeah, I think we were equipped to either bowl or bat first, so we'll take it as it goes. Spoken like a true champion team. The last match, wow, what a tie. But today you don't want to cut it so close. No. I don't want it to go till the last over. Let's hope because we're trying to break the jinx in this ground. We've never won in this ground, so we're trying to break the jinx. Ouch. Of course, the three V's are working very well. Vishal, Vikrant, Vishnu, anybody new in your team? We have brought in Sanjay instead of Shantanu. He's injured. And instead of Shiva's replaced by Uday. Okay, sounds good. You're always battle ready, and I wish you luck. Well, we're through with the toss for this critical match here this Sunday. Remember, the Kerala Strikers are unbeaten. They won the toss today, and they would like to bat first. There you go, Kerala Strikers are going to bat first. Or isse zyada khushi yahan par kisi ko nahi ho sakti hai, because they want to see their batsman hit it out off the ground for lots of super sixes and lots of fours. Lekin right now, it's time for me to hit it out of the ground for a little break. Home ground. Pe khel rahe Vikrant is the right arm medium fast bowling from Parle G end. First ball starts with a wide, so it's first runs on the board, fairly run Kerala Strikers ke liye. Sabhi ka swagat hai aur ek romanchakarak match aapke samne hai. Main kahunga ye bumper game hai. Kerala Strikers versus Chennai Rhinos. Chennai Rhinos ek kafi consistent team rahi hai, experienced team hai aur very well organized team rahi hai last 3 editions. Unka support bhi kafi acha raha hai. Mere saath jude hue hai Balwinder Singh Sandhu. Hi, hello Amol. Awesome. Run out ka chance aur ye pehli safalta Chennai Rhinos ke liye.
रेफर किया गया है ऊपर थर्ड अंपायर के पास, बट मुझे लगता है कि बैट्समैन को पता नहीं था कि बॉल विकेट कीपर के पास गई है और उन्होंने कोई मिस्टेक नहीं की. We'll have to wait and watch what the third umpire says. ये देखिए सॉरी आउट, आउट हो गए. अब मुझे लगता है कि उन्हें पता नहीं चला कि किस तरह बॉल गया. पहली सफलता चेन्नई राइनोस के लिए और काफी खुशी उनके कैंप में. और दिनेश कोडियारी वाज विदाउट स्कोरिंग, इट्स वन फॉर वन केरला स्ट्राइकर्स. इनके पैड पर लग के विकेट कीपर के पास बॉल गई यार. अर्जुन नए बैट्समैन अंदर आए हैं, अंजू नंद कुमार. 3 मैच खेल चुके हैं, 26 रन किए हैं और 13 की औसत से रन बनाए उन्होंने. होम साइड के लिए अच्छी शुरुआत नहीं. अब काफी अच्छी गेंद, विक्रांत जो बॉलिंग कर रहे हैं, एक एक्सपीरियंस कैंपेनर है चेन्नई राइनोस के लिए. ये बॉल पैड पे लगी बैट्समैन के और बिना नॉन स्ट्राइकर को दे कॉल किए भाग दौड़ पड़े और जब तक वो मुड़ के पीछे आते विकेट कीपर ने स्टंप पे बॉल मार दिया और रन आउट हो गए. क्या स्टार्ट है चेन्नई राइनोस के लिए, उनको काफी खुशी मिलेंगी वो सफलता के बाद में. कैंप कुछ भरा हुआ, टर्फिक सपोर्ट चेन्नई राइनोस के लिए. और हमने देखा कि कर्नाटका बुलडोजर्स को भी काफी अच्छा सपोर्ट था. चेन्नई राइनोस की फील्डिंग अच्छी है और बहुत एग्रेसिव क्रिकेट खेलते हैं, पॉजिटिव खेलते हैं और उन्होंने दिखा दिया पहले ओवर में कि ना अच्छी फील्डिंग से विकेट ली जा सकती है. पहली रन हो सकती थी अब बैट के द्वारे, बट ये देख सकते हैं आप एटमॉस्फेयर एक इलेक्ट्रिफाइंग है. आपको यहाँ आना पड़ेगा उसको महसूस करने के लिए, क्योंकि स्टेडियम खचाखच भरा हुआ. होम टीम के लिए काफ़ी बढ़िया सपोर्ट, मत भूलिएगा चेन्नई राइनोस को भी काफ़ी सपोर्ट है. एक अच्छी शुरुआत राइनोस के द्वारा, एक ओवर के बाद एक विकेट पे एक रन. आपका स्वागत है गोवा निकोफिक्स CCL4 पावर्ड बाय पार्ले 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक. पहली ओवर में विकेट मिलने से राइनो के हौसले बुलंद हो गए हैं और विशाल दूसरे
सेकेंड ओवर विशाल बॉल करें। भरत राजीव पिल्ले एक स्टार रह चुके हैं यहां पर केरला स्ट्राइकर्स के कप्तान, 112 की औसत से खेलते हैं, पर उनके सामने एक कड़ी चुनौती। भरत मीडियम पेस बॉलर, पार्ले 2020 कुकीज एंड से डाल रहे हैं। एक अच्छी शुरुआत नहीं होम साइड के लिए, ने एक विकेट खो चुके हैं। चेन्नई राइनोस के लिए काफी बढ़िया सपोर्ट और भारत शुरुआत अच्छी नहीं, वाइड से दोनों बॉलर्स ने वाइड से शुरुआत की है, वाइड से शुरुआत की पहले ओवर भी और दूसरा ओवर भी वाइड से शुरुआत की, लेकिन पहले ओवर में विकेट भी निकाल ली उन्होंने। अब देखना कि ये क्या करते हैं। बेटर बेटर लाइन बेटर लेंथ, एक और रन आउट होने की संभावना थी, बट के दरमियान दो रन हासिल होम साइड के लिए। ओवर थ्रो हुआ और एक एक्स्ट्रा अतिरिक्त रन और मिल गया उन्हें। पिले के दो रन पे खेल रहे हैं और नंद कुमार ने खाता खोलना है, हालांकि चार बॉल खेल चुके हैं। कर्नाटक पार्टन केरला स्ट्राइकर्स ने टॉस जीता था और पहले बल्लेबाजी करने की सोच ली, मेरे ख्याल से काफी अच्छी सोच है। पोल क्वेश्चन था, प्रेडिक्ट द स्कोर एट द एंड ऑफ द फर्स्ट इनिंग्स, लेस देन 100 इज द फर्स्ट ऑप्शन, 100 टू 150 इज द सेकंड, 150 टू 200 इज थर्ड वन, 200 एंड मोर is the fourth one. तो आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि इस मैच का स्कोर क्या होगा फर्स्ट इनिंग। ओह ब्यूटीफुली बॉल, बहुत अच्छी गेंद, अच्छा आउटस्विंग हुआ और बैट्समैन बीट हुए। काफी तादाद में यहां पर लोग देखने आए हैं ये मैच अपनी होम साइड को सपोर्ट करते हुए। ये देखिए बहुत बेहतरीन आउट स्विंगर भरत का, मिड विकेट की तरफ मार दिया है और एक रन मिल गया। नंद कुमार ने अपना खाता खोला एक रन से। केरला स्ट्राइकर्स की ब्रांड एम्बेसडर भावना स्टार है यहाँ पर कोचिंग में। इनसाइड एज और बाल बच गए, फुल टॉस बॉल था लेकिन उसका पूरा फायदा नहीं उठा सके। पहले ये देखिए फुल टॉस बॉल इनसाइड एज हो गई और पैड खुला जाकर अटकी बॉल। खेली जा रही है कोचिंग स्टेडियम में और इसके पहले कर्नाटका बुलडोजर्स ने वीर मराठी के सामने मैच जीत ली थी, काफी आसानी से जीत ली थी। वाइट बॉल का इशारा अंपायर पठानिया के द्वारा। राजीव पिल्ले जो कि कर्नाटका स्ट्राइकर के कप्तान है, के सामने एक बड़ी चुनौती।
एक और वाइड, तो काफी महंगे साबित हो रहे हैं भरत। तीसरा वाइड इस ओवर में भरत द्वारा, हालांकि एक अच्छे आउटस्विंग डाली थी जिसमें बैट्समैन बीट हुए थे, लेकिन फिर भी एक वाइड डाला है। मैं कहूंगा स्विंग हो रही है, बॉल स्विंग हो रही है, लेकिन थोड़े स्टंप में रख के स्विंग करेंगे तो विकेट मिलने की संभावना होती है। बेहतर बॉल, दो ओवर के बाद 9 रन और एक विकेट। Nicofix CCL season 4 powered by Parle 2020 cookies and Panasonic. Kerala Strikers Chennai Rhinos ke samne bhid rahe hain aur stadium khacha khach bhara hua. Home ground of Kerala Strikers, they got terrific support here. Not to forget Chennai Rhinos as well. Kerala apni home ground pe khel rahi hai aur darshak पूरे जोश से सपोर्ट कर रहे हैं उन्हें। विक्रांत राइट आर्म मीडियम पेसर बॉलिंग फ्रॉम पार्ले जी एंड। इस सीसीएल के एक्सक्लूसिव रेडियो पार्टनर है इंडियाज़ नंबर वन रेडियो स्टेशन 92.7 बिग एफएम। सुनो सुनाओ लाइफ बनाओ, ये उनका मोटो है। और विक्रांत अपनी सेकंड ओवर करते हो, एक और अच्छी बॉल, अच्छी लाइन एंड लेंथ रखते हैं विक्रांत। प्रियदर्शन ओनर ऑफ द केरला स्ट्राइकर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, बहुत ध्यान से मैच देख रहे हैं। Watch all the action on live on www.youtube.com. और एक अच्छा गेंद, अच्छी लाइन पे डाला विक्रांत ने और डिफेंसिव खेल दिया। आपका भी काफ़ी एक्सपीरियंस रह चुका है फिल्मों के द्वारे, आपने पटियाला हाउस में भी अक्षय कुमार को गेंदबाजी सिखाई थी और वो भी इंग्लैंड में। ना, एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिली थी मुझे अक्षय को कोच करने की, और एक चैलेंजिंग असाइनमेंट थी, सो इसलिए मैंने एक्सेप्ट की। और अक्षय ने काफ़ी मेहनत की, जो उसे कहा गया उन्होंने किया और बहुत बेहतरीन एक्शन बना लिया था। तो आपका काफ़ी योगदान रहा है अक्षय कुमार को एक बॉलर बनाते हुए। हाँ, पटियाला हाउस के लिए उन्होंने अच्छा रोल भी किया था, एक बॉलर का रोल कर रहे थे और मैंने उन्हें मदद की उनका एक्शन बनाने के लिए, और उन्होंने बहुत मेहनत की उस एक्शन बनाने में। और ये चौका और ये गई फाइनल के दिशा में, और पहला चौका केरला स्ट्राइकर्स को। हम बात कर रहे थे अक्षय कुमार की, आपने क्या सिखाया था उसको? अक्षय एक अच्छा एथलीट होने के बाद और अच्छा फिटनेस लेवल है उनका, क्रिकेट के बहुत शौकीन हैं, फॉलो करते हैं, और बहुत मेहनत की उन्होंने अपने एक्शन बनाने के लिए। और नियरली उनका अगर टेक्निकली अच्छा एक्शन था, बहुत अच्छे आउटस्विंग डालने लग गए थे वो।
और काफी हिट हुआ था वो मूवी पटियाला हाउस। एक और अच्छी गेंद विक्रांत के द्वारा पर चूके इस दफा तीन ओवर के खत्म होने पर 13 रन एक विकेट। केरला स्ट्राइकर्स सीसीएल 2014 में तेलुगु वॉरियर्स के सामने वो चार विकेट से जीत गए थे और वीर मराठी के सामने भी तीन विकेट से जीत गए थे। पर खास बात दोनों विक्ट्रीज में ये थी कि दोनों विक्ट्रीज उनको लास्ट बॉल पर मिली थी। आखिरी गेंद और केरला स्ट्राइकर्स अजीब नाता है। वाइड बॉल और अंपायर पठानिया एक और बार इशारा करते हुए वाइड बॉल। बलविंदर संधू चुप करके निकल गए हैं कमेंट्री बॉक्स से और मेरे साथ आगे एक्सपीरियंस चारू शर्मा। अब यार तुमको भी और शब्द ढूंढना पड़ेगा। अमोल थैंक यू सो मच। बढ़िया माहौल है और लाइट्स के नीचे यहाँ कोची के मैदान में मेजबान टीम केरला स्ट्राइकर्स खेल रहे हैं अपनी तीसरी जीत के लिए। लेकिन फिलहाल हम देख रहे हैं चेन्नई राइनोज के समर्थक त्रिशा उनकी ब्रांड एम्बेसडर और बाकी जो तमिल फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ी हुई एक्ट्रेसेस हैं सभी को जोर से मारना चाहा और रन तेजी से कंप्लीट करना चाहिए था जो किया। चलो मैं अपना एक्सपीरियंस शब्द वापस लेता हूँ। वापस मत लो। एवरग्रीन चारू शर्मा। एवरग्रीन तो पता नहीं वो जमाने हो गए। कोई बात नहीं, ग्रीन अब थोड़ा सा येलो हो गया। येलो नहीं बोलना चाहिए क्योंकि ग्रीन और येलो दोनों एवरग्रीन तो मतलब केरला स्ट्राइकर्स और थोड़े से येलो तो आज चेन्नई राइनोज। हाँ केरला स्ट्राइकर्स जिनके लिए भावना बीच में बैठी हुई है। गेन डाउन लेग और कीपर ऊपर होने की वजह से राजीव पिल्ले बाहर तो नहीं निकले लेकिन कभी कभी ओवर बैलेंस हो जाता है खिलाड़ी तो उसको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा उसके लिए। पैर की काफी एक्सरसाइज हो रही है दोनों हाथों की। हाँ जी बिग स्क्रीन पर दिख रहे हैं आप एंड सो आर यू त्रिशा। थैंक यू फॉर द बिग स्माइल। और इन ब्रांड एम्बेसडर्स और समर्थकों के बिना हम सीसीएल में करेंगे क्या। जोरदार मारने का प्रहार और बढ़िया कैच हो सकता था लेकिन चौका गया। राजीव पिल्ले को एक जीवन दान मिला। भैया मैं कहना चाहूंगा कि काफी बेहतरीन प्रयास था लॉन्ग ऑफ फील्डर के द्वारा। ये देखिए ऑलमोस्ट ले लिया था और लुक एट द एक्सप्रेशंस। लेकिन उसके बाद अफसोस। बहुत ही बढ़िया प्रयास था, चोट भी लगी मुझे लगता है कि कुछ हल्का सा खून भी निकल रहा होगा लेकिन क्या बढ़िया प्रयास था डाइव करके और बॉल गेंद हाथ में आ गई थी। सिर्फ वो गिरने के डर से कभी कभी गेंद हाथ से निकल जाती है। राजीव को जीवन दान। राजीव और मेरी काफ़ी पुरानी दोस्ती और मैं हमेशा ही कहता हूँ कि भाई हवा में थोड़ा देर के बाद खेलना, पिछले पहले दो चार पांच ओवर में ज़मीन पर रखना लेकिन T20 गेम है और जब गेंद दिखती है आगे इट्स इन द स्लॉट यू फील लाइक गोइंग फॉर इट। बल्ले का बिल्कुल बीच में भाग लगा नहीं। इंस्टिंक्ट्स की गेम है मुझे लगता है चारू। 2020 क्रिकेट अगर आपको पहली गेंद भी मिले आपके स्लॉट में आपको आपके शॉट्स खेलने चाहिए। फैंटेसी सेलिब्रिटी लीग प्ले एंड स्टार्ट योर ओन टीम।
on www.facebook.com/CCL. Good time to talk about the Fantasy Cricket League. एक और बार उठा के मारा और ये बेहतरीन फील्डिंग, चौका हो सकता था, क्या बढ़िया स्टॉप किया लॉन्ग ऑफ में। यही तो बढ़िया है चेन्नई राइनोज की खास बात है, उनकी फील्डिंग। और कर्नाटका बुलडोजर्स ने भी बेहतरीन फील्डिंग की थी इस दोपहर में। फैंटास्टिक कमिटमेंट बाय विक्रांत भाई। विक्रांत बिल्कुल एक संपूर्ण खिलाड़ी है, बढ़िया गेंदबाजी, बढ़िया बल्लेबाजी और कैचिंग, फील्डिंग, मतलब क्या ऐसी चीज है जो विक्रांत नहीं कर सकता। बढ़िया एक्टर और बेहतरीन क्रिकेटर। आखिरी गेंद, चार ओवर समाप्त और केरला स्ट्राइकर्स में इस बार टीम एक विकेट खोकर 22 रन। Nicofix CCL Season 4 powered by Parley 2020 Cookies and Panasonic. Kodiyari run out hove the, shunya run banakar pavilion wapas lote the. Pillai and Nand Kumar crease per date hove. Pillai ko ek jeevan daan bhi mila tha unke 14 run ke avsar par. Kochi ke maidan mein bharpoor samarthak dekhiye, khacha khach bheed bhari hui hai aur Trisha ki muskan dekh ke सभी लोग खुश। लेकिन बिनेश कोडियारी सोच कह रहे थे जब उन्होंने बॉल मिस किया, सीधा कीपर के पास गई और रन नहीं निकल गए। कभी कभी ऐसे होता है चारू की बैट्समैन को पता ही नहीं होता कि बॉल कहाँ गई है। वही था, उसके पीछे के पैर को लगा और उनको पता ही नहीं था कि बॉल विकेट कीपर के पास है। भारी नुकसान पहले ओवर में। शाम आए हैं पार्ले जी एंड से गेंदबाजी करने के लिए। भरत ने अब तक 2 ओवर किए हैं, 17 रन दिए हैं, लेकिन विक्रांत के 2 ओवर बढ़िया गए। बजिंग सेलिब्रिटी इज पावर्ड बाय FFROLE फ्रोल आफ्ताब शिवदसानी सबसे ऊपर 34%, उनके नीचे सलमान खान सिर्फ 18%। मनोज तिवारी क्या आवाज है उनकी, बढ़िया गाना गाते हैं, 17%। अपूर्वा लाखिया ने एक बेहतरीन पारी खेली मुंबई हीरोज के लिए, उनका नंबर है 16% पर। और राजा भरवानी जिन्होंने ज्यादा, फिलहाल इतना ज्यादा नहीं किया मुंबई हीरोज के लिए, 15%। राजा विल बी वेरी हैप्पी। तो बस आप अपने ट्वीट्स भेजते रहिए एंड लेट्स कीप ट्रैकिंग दीज बजिंग सेलेब्स। अपील लेकिन उछाल की वजह से जरूर थोड़ा सा ऊंची लगी। आपको याद दिला दें हमारे CCL एक्सक्लूसिव रेडियो पार्टनर है, इंडियाज नंबर 1 रेडियो स्टेशन 92.7 बिग एफएम। सुनो सुनाओ लाइफ बनाओ। और मोबी फ्यूजन ने भी बड़ा सपोर्ट किया है CCL को। नंदकुम सिर्फ 2 रन बनाए हैं उन्होंने 9 गेंदों में, तो अब थोड़ा सा कुछ करना जरूरी है। चलो वाईडी मिल गई और कुछ नहीं तो। अतिरिक्त रनों की संख्या बहुत ज्यादा है फिलहाल अमोल। जरूर हम सिर्फ 5वें ओवर में हैं और 7 अतिरिक्त ऑलरेडी दे चुके हैं चेन्नई राइनोस। उन्होंने स्टार्टिंग मैच की स्टार्ट पहली गेंद पर ही वाइड बॉल कर दी थी। 23 में से 7 अतिरिक्त, सोच लिए करीब करीब एक तिहाई। ये लीजिए एक और। आपने सही कहा था कि अंपायर की काफी कसरत हो रही है, आज हाथ थक गए होंगे। देखिए वैसे बल्ले से इतने ज्यादा रन नहीं बन रहे हैं केरला स्ट्राइकर्स के लिए, तो ये जो अतिरिक्त रन दिए जा रहे हैं चेन्नई राइनोज के गेंदबाजों से बहुत ही कीमती इस वक्त। चलो वो ही सही भाई, जहां तक फैंस का सवाल है कोची के स्टेडियम में किसी भी तरह रन आए
बेहद खुशी, बहुत बड़ा मौका है। केरला स्ट्राइकर्स ने अपने दोनों ही मैच फिलहाल जीते हैं और जैसे आपने पहले कहा था आखिरी गेंद पर, तो भावना के मन में क्या भावनाएं दौड़ रही हैं ये शायद अमोल को ही मालूम है। मुझे दो वाइड के बाद में एक अच्छी गेंद शाम की, काफी अनप्रेडिक्टेबल बॉलिंग कर रहे हैं। जी हाँ, अच्छी गेंद थी, गुड कमबैक, बॉल थोड़ी सी अंदर आई ये देखिए, और बाल बाल बचे नंदकुमार। लेकिन ये केरला स्ट्राइकर्स के लिए मामला भी ठीक नहीं है क्योंकि राजीव पिल्ले की स्ट्राइक रेट केवल 100, नंदकुमार की स्ट्राइक रेट केवल 20। कम से कम बल्ला अगर वो बॉल पर लगाएं, एक रन लें, राजीव पिल्ले को स्ट्राइक पर लाएं, यही करने की जरूरत है। नाइस शॉट बट स्ट्रेट टू कवर्स। कप्तान ने फील्डिंग की, एक रन जरूर दिया। जब भी मैं आया हूँ सीसीएल में, मैंने देखा है कि चेन्नई राइनोज एक बज होती है ग्राउंड में, कि टीम एक वेल ऑर्गेनाइज टीम है, काफी कंसिस्टेंट खेले हुए ऑल फोर एडिशंस में, काफी कंसिस्टेंट टीम है। बेशक पहले दो एडिशन तो जीत गए चेन्नई राइनोज, हालांकि फेवरेट्स नहीं थे। और तीसरे एडिशन में चेन्नई राइनोज एक बार फिर फाइनल में आए, लेकिन कर्नाटक बुलडोजर्स जो हमेशा से फेवरेट्स थे, फाइनली जाके उन्होंने तीसरा सीजन जीता। लेकिन चेन्नई राइनोज ने फिर जैसा आपने कहा बढ़िया प्रदर्शन दिखाया था, और इस साल भी चेन्नई राइनोज की टीम, यू यूज अ गुड वर्ड, दे आर वेरी ऑर्गेनाइज टीम, और उनके पास बढ़िया खिलाड़ी तो हैं ही, लेकिन मैदान में जब आते हैं तो लगता है कि सोच समझ के सूझबूझ के साथ आए हैं। और रन आउट होने की संभावना, बट पहुंच गए बैट्समैन। आप बात कर रहे थे कर्नाटका बुलडोजर्स की, जिस हिसाब से उन्होंने आज दोपहर में वो मैच के लिए वीर मराठी को हराया है, वो एक चैंपियन साइड की तरह ही खेले, एक कन्वेंशनल स्लाइड नहीं, डाइव नहीं, सिर्फ घुटनों के बल स्लाइड किया नंद कुमार ने, लेकिन चलेगा। अजीब सा रन लिया, सीधी बॉल स्क्वायर लेग के पास गई, और तब भी रन लेना उन्होंने मुनासिब समझा, और अगर डायरेक्ट थ्रो आती तो काफी मुश्किल में पड़ सकते थे। इलेक्ट्रिफाइंग एटमॉस्फेयर हियर इन द स्टेडियम, द शोर जो हो रहा है सिर्फ यहां आकर महसूस करना ही है। पांचवें ओवर की समाप्ति, केरला स्ट्राइकर्स एक विकेट खोकर 26 रन। और ध्रुव जो मैन ऑफ द मैच रह चुके हैं कर्नाटका बुलडोजर्स की तरफ से, आज एक बेहतरीन मैच खेला और वीर मराठी को कंप्लीटली बुलडोज कर दिया चारों। भाई बहुत ज्यादा काबिलियत है कर्नाटका बुलडोजर्स की टीम में, अच्छे खिलाड़ी हैं, अभ्यास करते हैं, सुदीप एक बढ़िया लीडर हैं, और अगर आप जो देख रहे हैं सेलिब्रिटी क्रिकेट सीजन 4 को अगर लाइक करना चाहें तो फेसबुक पर जरूर कीजिएगा, और नहीं तो नहीं, लेकिन देखेंगे तो लाइक करेंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा। facebook.com/CCL। भरत का यह लगातार तीसरा ओवर, अब तक 17 रन दे चुके हैं अपने दो ओवर में। पार्ले 2020 कुकीज एंड से गेंदबाजी करते हुए, यानी कि ऑपोजिट एंड से, कमेंटेटर्स एंड है पार्ले GN। उठा दिया है हवा में, देखना है फील्डर लपक लेता है, हाँ वो ले विक्रांत, और बार उसने एक अच्छा कैच पकड़ लिया है। Despair on the faces of the Kerala strikers. हाँ जी, इतनी बॉल के पिच तक नहीं आए थे राजीव, ऊपर से उठाकर मारना चाहते थे, आखिरी ओवर है ये फील्ड रिस्ट्रिक्शंस का, लेकिन विशाल ने, कप्तान ने अपनी आंखें बॉल पर रखी और एक बेहतरीन गिरते पड़ते कैच लिया। चेन्नई राइनोज के लिए बहुत ही कीमती विकेट, और केरला स्ट्राइकर्स जानते हैं कि एक अब मुश्किल स्थिति पैदा कर दी है उनके कप्तान के आउट होने से। 15 रन बनाए 17 गेंदों में राजीव पिल्ले ने, और दूसरा विकेट गिरा केरला स्ट्राइकर्स का 26 के स्कोर पर।
मणिकुट्टन आए हैं मैदान में, बहुत अच्छे गेंदबाज हैं लेकिन पता नहीं बल्ले से कितने रन बना पाएंगे आज। बहुत ही जरूरी काम, उनका महत्वपूर्ण रोल यहां निभाना पड़ेगा और भारत की एक सफलता। आप देख रहे हैं गोवा निकोफिक सीसीएल सीजन 4 पावर्ड बाय पार्ले 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक। हमारा एक्सक्लूसिव रेडियो पार्टनर है इंडियाज नंबर वन रेडियो स्टेशन 92.7 बिग एफएम। सुनो सुनाओ लाइव बनाओ। दूसरा झटका मिला केरला स्ट्राइकर्स को और एक इम्पोर्टेंट प्लेयर राजीव पिल्ले जो उनके कप्तान हैं, उन्होंने आपका एडवाइस नहीं लिया। चारू आपका एक बहुत अच्छा फ्रेंड है, आपने उनको एडवाइस किया था कि हवा में गेंद मत खेलो राजीव मत खेलो। और बिल्कुल हाफ बॉली भी नहीं थी, ऑन द राइज खेलना चाहा, बल्ले का जो बाहरी आधा है किनारा है उस पर लगी, लेकिन विशाल का भी अच्छा कैच, थोड़ा पीछे भागना पड़ा फिर दाहिनी तरफ फिर गिरते पड़ते, लेकिन उन्होंने आंख बिल्कुल गेंद पर रखी एक टक। और जो कप्तान का योगदान है वो बहुत जरूरी, टीम को पूरा लिफ्ट कर देता है, उठा देता है। बढ़िया कैच विशाल। तो राजीव पिल्ले आउट तो हो गए लेकिन एंटी स्मोकिंग का उनमें भी एक हाथ है, आप गौर से सुनिए। I haven't seen any advantages of being a smoker till now. Myself, I haven't smoked till now in my life. So I would request anyone who is watching this, please don't smoke. Anti-smoking message by Rajiv Pillai, the captain of Kerala Striker. Ke. Or ball outside off stump, Manikuttan. जो आपने कहा कि एक बॉलर है पर कितने रन बना पाएंगे देखना है। अभी 27 पे 2 केरला स्ट्राइकर्स। ये सपोर्टर तो काफी खुश होंगे। भारत का बेहतरीन ओवर, एक रन दिया, विकेट लिया। मणिकुट्टन क्या बात है, क्या मूछ दाढ़ी है, देखने लायक। लेकिन अगर बल्ला बॉल पे लग जाए मणिकुट्टन तो और फायदा होगा। अगर ओवर हो तो ऐसा है जी, आखिरी ओवर है। फिर से आउटसाइड ऑफ स्टंप गेंद मिस कर दी मणिकुट्टन ने। 6 ओवर की समाप्ति पर 27 पे 2। Bhavna is also the brand ambassador of the Kerala Strikers. Look at the city, hear the noise. How are you feeling? I'm feeling great. See, it's happening in Cochin, but I can actually hear you because, like, you know, you can see it's very, very, very noisy. The atmosphere is actually amazing. Tell me, this is one of the first matches over here in Kerala. That's also a great thing. Do you think that increases the morale? See, of course, yes, and we have a very good ground support here. But the only thing is, I'm really tensed because we are playing against the Chennai Rhinos. They're a very strong team, and that too in hometown. We really don't want to lose. Well, is there anybody in particular in Chennai that you think is playing very well? I don't want to take any names, but still, they're all playing really well. But do you have any favorites in your own team? Own team, yeah, of course. Like Rajiv Pillai is a really good player. When Binish Kodiyeri, Arjun, they're all very good players. So do you know most of them as well with your acting? Sorry? Because you're an actress, do you know most of the players through work? Yeah, of course, yes. Most so, like, do you think they're better actors or better cricketers? Some of them are better cricketers, I'd say. At least that's the truth. Do you speak and interact with them? Have you wished them well? Have you wished them all good luck? Or are you screaming and cheering in the background? Actually, no. I'm totally into praying. You prefer playing cricket? I mean praying, I said praying. Yeah. Wow, so you pray silently for them all to win. Yeah, of course, yes. I don't like jump around. Of course, yes, I jump around and achieve for them.
but I really believe in praying to God. That's so sweet, because I don't think anything can beat prayers, and I hope your wishes are fulfilled, and all the best to your team. Thank you so much. Thank you, my dear. It's back to you. Thank you, Charisma. Thank you, Bhavna. संजय की सदी हुई गेंदबाजी ऑफ स्टंप के बाहर और नंद कुमार जिन्होंने सिर्फ चार रन बनाए हैं 15 गेंदें खेल के कुछ मुसीबत में. मणिकुट्टन भी चार गेंद खेल चुके हैं, कोई रन नहीं बनाया उन्होंने अभी तक. चलिए कम से कम बल्ला गेंद पर तो लगा. चेन्नई राइनोज और त्रिशा के लिए खुशी ही खुशी इस वक्त, दो विकेट ले चुके हैं और केरला स्ट्राइकर्स को बिल्कुल रन नहीं बनाने दे रहे हैं. संजय की राइट आर्म मीडियम पेस गेंदबाजी, चार गेंदें, एक वाइड जरूर दी लेकिन कोई रन नहीं बनाने दे रहे संजय. और इसी तरह अगर केरला स्ट्राइकर्स के रन बनाने की गति धीमी रही तो 100 तक पहुंचना भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा. थ्रो इतना अच्छा नहीं था लेकिन रन आसानी से कंप्लीट किया. भावना उसको हमने अभी एक इंटरव्यू में देखा एंड काफी लोग आए यहाँ पर कोचिंग में. स्टेडियम बिल्कुल पैक, कोई जगह नहीं वहां पर. एक और वाइड, एक्स्ट्राज काफी हो चुके हैं यहां पर. फैक्ट 18 कोची में आपने कहा था कि दोपहर में खासतौर से बहुत ज्यादा गर्मी और नमी, लेकिन अब तापमान काफी ठीक हो गया है. लंबा मारने की कोशिश, बाहरी किनारा, लेकिन थर्ड मैन के लिए बड़ा आसान है. इतनी गति नहीं है संजय की गेंदबाजी में. पहली रन मणिकुट्टन के बैट से, वो भी एज द्वारा. बड़ा मुश्किल समय कट रहा है इस वक्त केरला स्ट्राइकर्स के लिए. नंद कुमार 5 रन 17 गेंदों में, मणिकुट्टन 1-5 में. देखिए वो टॉस तक थी, फुटवर्क कहीं का कहीं बायां पैर बहुत दूर गया. चलो गनीमत है, रन तो बना. एक और बॉल ड्राइवेबल थी और 7 ओवर समाप्त 32-2. Panico Fix CCL Season 4 powered by Parley 2020 Cookies and Panasonic. Chennai Rhinos so गेंदबाजी कर रहे हैं. विक्रांत ने 2 ओवर किए हैं, भरत ने 3 ओवर किए हैं और 1 विकेट लपक ली है. 3 ओवर 10 डॉट बॉल, उसमें 18 रन और 1 विकेट. शाम और संजय ने भी 1-1 ओवर कर चुके हैं. 32-2 केरला स्ट्राइकर. हालांकि चारू केरला जो नाम है स्ट्राइकर्स, बट आई हैवंट स्ट्रक इट. You make a good point. तो देखिए ये जो चेन्नई राइनोज के 3 बीज हैं, वी फॉर विक्ट्री, बड़ा योगदान अपनी टीम को देते हैं हमेशा. विक्रांत की आपने गेंदबाजी देखी, विशाल की कप्तानी, और सभी कुछ करते हैं, गेंदबाजी भी और बल्लेबाजी भी. और ये है विष्णु, और ये भी बढ़िया हरफन वाला खिलाड़ी हैं. तो अगर एक भी नहीं चला तो दूसरा चलेगा, दूसरा नहीं चला तो तीसरा चलेगा. इसलिए चेन्नई राइनोज के पास बड़ा वी में ही डेप्थ है, और कहीं तो सोचिए. भावना निराश और बाकी जो फिलहाल केरला स्ट्राइकर्स की डगआउट में समर्थक हैं, और निराश होना भी चाहिए क्योंकि रन बनना बड़ा मुश्किल हो रहा है केरला स्ट्राइकर्स के लिए. और अगर ये 32 पर हैं तो उसमें से 1/3 योगदान तो अतिरिक्त रनों का है, 10 रन फिलहाल अतिरिक्त, और अगर वो नहीं होते तो 20-22-25 पर ही होते अभी तक. मोड़ा कलाई का इस्तेमाल किया,
लेकिन सिर्फ एक ही रन, एक एक करके कम से कम स्कोरबोर्ड तो चलाना चाहिए। बहुत ज़्यादा डॉट बॉल दे दिए नंद कुमार और मणिकुट्टन ने। फैंटेसी सेलिब्रिटी लीग, आप अपनी टीम स्टार्ट कर सकते हैं www.facebook.com/ccl पे। मणिकुट्टन का जो आगे का पैर है, बायां पैर, वो इतना दूर चले जाता है कि अगर ऑफ स्टंप के बाहर गेंद की जाए तो वो पहुंच ही नहीं पाते हैं। थोड़ा सा बॉल की तरफ मणिकुट्टन, थोड़ा सा बॉल की तरफ। बड़े बड़े शॉट मारने की कोशिश, लेकिन बहुत दूर बॉल से। बोल्डन विष्णु, जैसे आप कह रहे थे, थर्ड वी इन द चेन्नई राइनोज स्ट्रक। भावना, सिर्फ हम माफी मांग सकते हैं, कुछ आपके टीम की तरफ जा नहीं रहा है। ये बॉल अंदर आई, ऑफ स्पिन टाइप एक्शन, बड़ी शार्पली अंदर आई, और एक बार फिर मणिकुट्टन बॉल से बहुत दूर, प्लेइंग द रॉन्ग लाइन मणिकुट्टन। और ज्यादा योगदान आज नहीं रहा बल्ले से, लेकिन देखेंगे कि गेंदबाजी में क्या कर पाते मणिकुट्टन। एक रन बनाया 7 गेंदों में, 30 विकेट गिरा 33 रन पर केरला स्ट्राइकर्स का। तीन तीसरा झटका लगा केरला स्ट्राइकर्स। अरुण बेनी दूसरी मैच खेल रहे, स्ट्राइक रेट 33.3 का। काफी अच्छी बैटिंग करनी पड़ेगी यहाँ पे केरला स्ट्राइकर्स को अगर एक स्कोर खड़ा करना हो तो। जी, कभी कभी पहले 10 ओवर में ज़्यादा रन नहीं, लेकिन अगले 10 ओवर में 10 रन प्रति ओवर भी बना सकता है आदमी। ये देखिए विष्णु की बॉल, थोड़ा सा ऑफ स्पिन एक्शन, गेंद अंदर की तरफ आई एंड टॉप ऑफ ऑफ, मतलब किसी भी बॉलर को अगर टॉप ऑफ ऑफ लगे, ऑफ बेल लगे, तो बहुत ही अच्छी फीलिंग रहती है। और देखिए विष्णु भी बहुत खुश, वंडरफुल बॉल। और मणिकुट्टन कुछ खास कर नहीं रहे थे, तो एक तरह से केरला स्ट्राइकर्स के लिए मामला मुश्किल था। आखिरी बॉल एक बार फिर अंदर लाने की कोशिश, और एक रन से इस ओवर की समाप्ति। 4 रन मिले इस ओवर में, 8 ओवर समाप्त, 3 विकेट पर 36। गोवा निकोविक सीसीएल सीजन 4 पावर्ड बाय पार्ले 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक में आपका फिर स्वागत है। केरला स्ट्राइकर्स के लिए रन बनाना बड़ा मुश्किल इस वक्त। राजीव पिल्ले कप्तान 15 रन बना के वापस पवेलियन में, और कैच किसने लिया, इन्होंने, विशाल जो कि चेन्नई राइनोज के कप्तान है। सब कुछ कर सकते हैं, खासतौर से गेंदबाजी। अमोल मजुमदार को पता नहीं भूख बहुत लगती है, एक बार फिर निकल के खाना खाने के लिए, और उनकी जगह आए हैं भारतीय क्रिकेट के बड़े स्टार, वर्ल्ड कप गोल्ड मेडल विनर 1983, बलविंदर सिंह संधू। हेलो संधू, आप तो मुंबई हीरोज के साथ जुड़े हुए थे और सीसीएल से वाकिफ हैं, तो
तो चक्कर क्या है केरला स्ट्राइकर्स का? बेचारी भावना भी बिल्कुल मायूस की, हो क्या रहा है, रन क्यों नहीं बन रहे हैं? मोमेंटम नहीं बन रहा है इनका, विकेट हो रहे हैं, रन्स नहीं बन रहे हैं। हालांकि चेन्नई वाले बॉलिंग भी अच्छी कर रहे हैं, इतने लूज बॉल भी नहीं दिए, लेकिन एक और दो रन स्ट्राइक रोटेट करते रहेंगे तो प्रेशर नहीं बिल्ड होगा। और ये भी बात है कि चेन्नई राइनोस की जो फील्डिंग है बड़ी बढ़िया है, एनी है शार्प, और हालांकि एक दो शायद ओवर थ्रोज उन्होंने दिए होंगे लेकिन न कैच मिस करते हैं और आसानी से बाउंड्री भी नहीं देते हैं, काफ़ी फ्रस्ट्रेट करते हैं बल्लेबाजों को। अच्छा, अच्छी अग्रेसिव क्रिकेट खेलते हैं और हर साल वो अच्छी क्रिकेट खेलते हैं और अच्छा प्रदर्शन करते हैं, एंटरटेन करते हैं लोगों को एक पॉजिटिव क्रिकेट खेल के, और उसीलिए इतने क्राउड भी है उन्हें देखने आते हैं। और ये तो खैर यहाँ पे जो भीड़ इकट्ठा है ये केरला स्ट्राइकर्स के समर्थन में है, बढ़िया क्राउड सपोर्ट, क्या बात है। सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग सीजन 4 की मारो, अब मारा और मैच का पहला छक्का, बहुत ही खराब गेंद थी, शॉर्ट गोइंग डाउन लेग, और अगर इस पर रन नहीं बनते तो वाकई केरला स्ट्राइकर्स को बिल्कुल अपने डगआउट में आके रो लेना शुरू कर देना चाहिए था। बहुत अच्छा शॉट खेला, शॉर्ट बॉल था, बहुत अच्छे से टाइम किया और सिक्स लगने के बाद में अब मोमेंटम इनके हाथ में आ सकता है अगर और एक दो अच्छे शॉट लग जाएंगे इनके तो। भावना अब भी ना खुश, कम ऑन भावना, गुड शॉट, बहुत खराब गेंद थी, लाइन के अंदर आए बेनी और अभी भी आए मैदान में, हालांकि नंद कुमार ने 21 गेंदों का सामना किया है, 47 मिनट तक मैदान के अंदर नंद कुमार सिर्फ 9 रन बनाए, बेनी केवल 5 मिनट बिताए उन्होंने अभी तक क्रीज पे और वो भी 9 रन पर, एक छक्का, सिर्फ 4 गेंदों का सामना किया अरुण बेनी ने और इसी की जरूरत है, इतनी आसान गेंद न मिले। नीचे रही बॉल, नीचे रही, इतना आसान नहीं होता उसे मारना, लेकिन फिर भी उन्होंने अच्छा पुल शॉट खेला बेनी ने, और नंद कुमार काफी देर से खेल रहे हैं और 20 नंद कुमार अब जब खेल रहे हैं तो पूरी एक तरफ से विकेट नहीं गिरने देना चाहिए और स्ट्राइक रखें, रोटेट करते रहें और बेनी मार ही रहे हैं छक्के, एक और बेहतरीन छक्का। इसी ओवर में कप्तान विशाल के ओवर में 2 छक्के लगातार लगाए अरुण बेनी ने और केरला स्ट्राइकर्स, ये देखिए एक और खराब गेंद, ज्यादा बाउंस नहीं था लेकिन अरुण बेनी ने अच्छी तरह से बाउंस को भांपा और बेहतरीन पुल मिड विकेट के ऊपर, 6 रन। हाँ जी, थोड़ी सी निराशा पहली बार हमने देखा है तिशा के चेहरे पर, बाकी गेम में भी देखने को मिलेगा, ये शिफ्ट होते रहेगी, कभी चेन्नई वाले निराश होंगे, कभी केरला वाले होंगे, ये तो चलते रहने वाला है। हाँ जी, लेकिन चेहरे पर जो भाव आते हैं उन्हें देखकर खुशी होती है। 9 ओवर समाप्त, 3 विकेट पर केरला स्ट्राइकर्स, 51 रन। एक रन दिया लेकिन पहले ओवर में एक विकेट, केवल 4 रन देकर। क्या 2 रन दे सकते हैं इस बार? कोशिश की, तेजी से गए और 2 रन आसानी से कंप्लीट किए। अच्छी रनिंग बिटवीन द विकेट थी दोनों की और अच्छी अंडरस्टैंडिंग भी थी, जिससे 2 रन उन्होंने बना लिए और अच्छा प्रेशर फील्डर पे भी डाला, लेकिन चेन्नई के फील्डर ने अच्छी फील्डिंग करके अच्छी थ्रो की, लेकिन उसके साथ में भी दोनों बैट्समैन अपनी क्रीज में पहुंच चुके थे। हाँ जी, अच्छा शॉट था, बिल्कुल लॉन्ग ऑन और डीप मिड विकेट के बीच में गया, तो जब तक लॉन्ग ऑन का खिलाड़ी आता 2 रन मुमकिन थे, लेकिन अच्छी
तेज दौड़ विकेट के बीच में। फिर से अच्छा एक सिंगल निकाला, फील्डर बॉल सीधा फील्डर के पास गया था और अच्छी थ्रो की उन्होंने, लेकिन बैट्समैन काफ़ी चुस्त थे। हाँ जी, डेंजर एंड पे नॉन स्ट्राइकर भाग रहे थे। अरुण बेनी अच्छा स्टार्ट लिया और बड़ी आसानी से पहुंच गए। करारा शॉट लेकिन सीधे फील्डर के पास, एक रन मिला बेनी को। अच्छे अच्छे अटैकिंग बैटिंग कर रहे हैं और उसके साथ में रनिंग बिटवीन द विकेट भी अच्छी कर रहे हैं। मोबी फ्यूजन, आपको याद दिला दें कि आपकी फेवरेट सेलिब्रिटी और सीसीएल मैचेस। डेंजरस शॉट बिल्कुल अक्रॉस आके खेला, अगर चूक जाते मिस करते तो यकीनन लेग बिफोर विकेट की गुंजाइश थी। अक्रॉस खेलने का कोई मकसद नहीं है, सीधा खेल सकते थे इस गेंद को, लेकिन क्यों खेल जाते हैं क्रॉस, उनको लगा कि शायद ज़्यादा थोड़ा शॉर्ट होगा तो पुल मारने जाते हैं। बेहतरीन थ्रो, डायरेक्ट थ्रो कप्तान का। वो कह रहे हैं भाई एक और रन लो, ओवर थ्रोस का कम से कम रन तो लो, बाद में देखेंगे। जब तक अंपायर ऊपर का संकेत दें जाने के लिए, लेकिन अंपायर ने कहा नहीं, डायरेक्ट थ्रो भी लगी थी लेकिन रनर्स ने कंप्लीट कर लिया था रन। तो 10 ओवर की समाप्ति आधे रास्ते पर और केरला स्ट्राइकर्स 3 विकेट पर 59। गोवा निकोफिक्स सीसीएल पावर्ड बाय पार्लेट 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक पे आपका स्वागत है। अच्छा खेल चल रहा है, चेन्नई कंट्रोल में है गेम के और केरला के बैट्समैन पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो एक मोमेंटम अपनी तरफ बनाएं। बेनी ने अच्छे शॉट्स लगाए हैं लेकिन फिर भी चेन्नई इस वक्त उन पे हावी हैं। हाँ जी, आपने देखा था पिछले ओवर की आखिरी गेंद पर एक डायरेक्ट थ्रो था विशाल का, लेकिन बल्लेबाज आसानी से क्रीज में मौजूद। संजय का दूसरा ओवर, अभी तक काफी किफायती गेंदबाजी। एक और करारा शॉट लॉन्ग ऑफ की बाईं तरफ से, लेकिन क्या बेहतरीन फील्डिंग विक्रांत की। दो रन देने की कोशिश और पूरी तरह से कामयाब, अच्छी डाइव। अच्छा फील्ड किया, स्लाइड करके फील्ड किया बाउंड्री लाइन पे और एक अच्छी थ्रो की। विकेट कीपर थोड़े पीछे बॉल पकड़े जिस कारण बैट्समैन को टाइम मिला कि वो क्रीज में आ गए, और बेहतरीन थ्रो थी और बेहतरीन फील्डिंग। नो लेडीज नॉट आउट, क्या करें ऐसा भी होता है, कोई बात नहीं भाई, इतना भी मतलब लालची नहीं होना चाहिए। 3 विकेट ले चुके हैं आप, रन नहीं बनाने दे रहे केरला स्ट्राइकर्स को, थोड़ा रहम भाई। गेम में तो यही है कि रहम किए तो आप बाहर चले जाओगे, यहाँ तो रूथलेस बन के खेलना चाहिए, कॉम्पिटिटिव क्रिकेट खेले उसी में मजा आता है। हाँ जी, लेकिन डगआउट में तो थोड़ा सा रहम दिखा दीजिए। डगआउट पे तो रहम हो क्या बात है, खचाखच भीड़ यहाँ भरी हुई है कोची के स्टेडियम में। और कमाल की बात है कि क्रिकेट भले ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर का ना हो लेकिन सेलिब्रिटीज खेल रहे हैं, एक्टर्स खेल रहे हैं और क्या भारी तादाद में लोग सहायता दे रहे हैं उन्हें यहाँ आकर देख कर। क्रिकेट चाहे इंटरनेशनल लेवल का ना हो, वॉच ऑल द एक्शन लाइव ऑन www.youtube.com/ccl पे आप लाइव देख सकते हैं भाई। आप जहाँ भी हो, हमें सुन रहे हो या किसी और चैनल पर देख रहे हो या YouTube पर देख रहे हो या Facebook पर जाकर लाइक कर रहे हो, कम से कम शामिल तो हो जाइए हमारे गोवा निकोफिक सीसीएल सीजन 4 में पावर्ड बाय पार्ले 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक। जैसे ये भारी तादाद में लोग शामिल हुए हैं कोची के स्टेडियम में, आप भी मजा उठाइए, लुत्फ उठाइए सीसीएल का जहां भी हो। जैसे मैं कह रहा था, चाहे क्रिकेट इंटरनेशनल लेवल की ना हो लेकिन जो पैशन से खेल रहे हैं, जो इंटेंसिटी है,
उनके मुताबिक वो बहुत अच्छे खेल रहे हैं। थोड़ा ज्यादा जोर से मारना चाहा, बल्ले पर ठीक से आई नहीं। टाइमिंग की भी बहुत अहमियत होती है खेल में। केरला स्ट्राइकर्स का कैंप डगआउट, बीच में सेनन बैठे मेरे दोस्त जो मैनेजर हैं, मैनेजर और कोच, पीछे उनके भावना और बाकी सब खिलाड़ी। बल्ले का बाहरी किनारा और कैच एक बार फिर लिया कप्तान विशाल ने, आज का दूसरा कैच पीछे भागते हुए, बेहतरीन कैच, आंख बिल्कुल एक टक गेंद पर, और कप्तान का बढ़िया योगदान आज। अच्छा शॉट था, 30 यार्ड के बाहर गया, लेकिन फील्डर बहुत चौकन्ने थे, उन्होंने जल्दी जज कर लिया और पीछे दौड़ के एक बेहतरीन कैच ली। वेल डन विशाल। तो इसके साथ एक और बल्लेबाज आउट, चौथा विकेट गिरा केरला स्ट्राइकर्स का और उनका स्कोर है 63। अच्छी कैच ली विशाल ने, पीछे दौड़ते हुए कैच लेना इतना आसान नहीं होता, लेकिन बहुत जल्दी जज कर ली थी उसलिए उन्होंने उस कैच को बहुत आसान से पकड़ लिया, हालांकि डाइव लगाई थी पकड़ने के बाद में। संजय का एक और बेहतरीन ओवर, लवली ऑफ ड्राइव, लेकिन सीधा विक्रांत के पास जो लॉन्ग ऑफ पे खड़े हैं, और ओवर की समाप्ति, 11वें ओवर की समाप्ति, और एक और कीमती विकेट चेन्नई राइनोज ने लिया। After the match also, Will. So I have with me one of the most beautiful and the biggest superstars of the South. I have with me Trisha, who's also the brand ambassador of the Chennai Rhinos. I think the atmosphere... Right now it's spirited, and I think Chennai is playing a good game and so is Kerala. So I mean, it's very tough to say with cricket, and well, I support Chennai Rhinos, so hoping for the best. We can see that with all the yellow that you have, the flag, the t-shirt, even the yellow necklace that she has going on. Tell me, what do you do? I mean, I know you've probably worked with most of the boys in your career, but have you spoken to them off the field and given them any tips or anything like that? I don't think I need to give them tips. They're pretty sorted as it is. And, you know, to be honest, I'm seeing them on the field. I don't look at them as actors because I'm looking at them as professional players. And, well, they're very good boys, they're very grounded, and I think they've worked very hard. They're training very well. So I just hope they make it. Is it really strange to see them off the field as cricketers when you've seen them, you know, working with you as an actor? Have they taken on the role, like, you know, beautifully? Not strange, but I'm surprised that they play really well. Because, I mean, I do watch a lot of cricket, be it IPL or, you know, even international cricket. So I feel like I'm just watching a proper cricket match. It doesn't feel sometimes like celebrities are playing it. With you, because the crowd is like completely crazy, and especially from your side, I mean the Chennai side over here is like, oh yeah, I mean cricket is what do you say, it's food for India if you ask me, as close as food it is. But I think cricket is a sport everybody loves,
and every stadium I've been to, whether it's Bangalore or Bombay, it's been like packed. So it's just love for the sport. And I think it does bring a certain amount of unity as well. Absolutely, and it's nice to see so many people out here supporting the teams, and a lot of Chennai guys out here as well. So I mean, I just want to say thanks to all of them for coming this far. And all the best, and carry on waving your flag and screaming. Lots of love. Thank you. Thank you so much, Karishma, and of course Trisha, wonderful to see you too. लेकिन मैदान में थोड़ा सा डिले इसलिए हुआ क्योंकि विष्णु के पैर पे काफी जोर से आके गेंद लगी. ये देखिए, ओह, घुटने के थोड़ा सा नीचे. अरे अरे, खैर फिजियो आए, अंदर उन्होंने ठीक किया, और जब तक वो रिकवर करते, हमारे कमेंट्री बॉक्स में भी एक तब्दीली. बलविंदर सिंह संधू को भी थोड़ी सी भूख लग गई तो वो पीछे चले गए खाना खाने, और मेरे साथ हैं विशाल. थैंक यू चारू. बात है, ओहो हो हो. सर, आपसे मैं सीखने की कोशिश कर रहा हूँ थोड़ी. पहली गलत बात है, तुमने प्रेशर डाल दिया, बैकफुट पर डाल दिया मुझे सीधा ही. सर, आप जैसे खिलाड़ी अगर बैकफुट में चले जाएंगे तो हमारा क्या होगा? हाँ जी, लेकिन बहुत कुछ होगा. वंडरफुल सीइंग यू इन द स्टूडियो एवरी डे, अलग अलग लोगों के साथ, अलग अलग प्रिटी गर्ल्स. लेकिन गुड गेस्ट्स, हैप्पी गेस्ट. आई फील यू सर, आई फील योर सेंटिमेंट. थैंक यू यार, हम यहाँ कमेंट्री बॉक्स में पड़े रहते हैं. ये देखिए सर, कैसे लाइन मार रहे हैं. विष्णु गेव टू मच रूम, लेकिन केरला स्ट्राइकर्स यार विशाल रन नहीं बना पा रहे. इतनी भारी यहाँ भीड़, सब लोग उम्मीद लेके आए, और यहाँ बिल्कुल, मतलब अरुण बेनी ने कुछ रन बनाए 15 गेंदों में 26, लेकिन बाकी कुछ आज रन नहीं बना पाए. बड़ी निराशा होगी लोगों को. यू नो चारू सर, मैंने जो ऑब्जर्व किया है, ये चेन्नई की टीम जो है, चेन्नई राइनोज, काफ़ी तगड़ी टीम है. ये देखें, ये एक क्रिकेटिंग क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि देखिए, रन तो बच जाते हैं. ओ व्हाट अ थ्रो, रन तो बच जाते हैं, लेकिन इज इट एडवाइजेबल कि ऐसे पैर से अपने, मतलब कांट इट लीड टू इंजरी, एंकल वगैरह? यार कुछ भी करो, इंजरी तो होते हो ही जाती है. अगर पैर से नहीं करते, अगर डाइव लगा लेते तो कहीं और इंजरी हो जाती. ये पैर से रोकने का एक ही प्रॉब्लम है, एक तो खैर मतलब एफिशिएंट सिस्टम तो है नहीं, लेकिन कभी कभी पैर के ऊपर, बॉल के ऊपर पैर चले जाता है, और तब एंकल में बहुत ज़्यादा चोट लगती है, जब एंकल रोल कर जाता है. लेकिन क्या है कि अगर फिटनेस थोड़ी सी कम हो और डाइव लगाने का कोई आदि नहीं हो, जिसको आदत नहीं हो, तो चलिए पैर सही सही. 12 ओवर समाप्त, 4 विकेट खोकर केरला स्ट्राइकर्स 69 रन. आप देख रहे हैं सीधा प्रसारण गो ऑन निकोविक सीसीएल सीजन 4 पावर बाय पार्ली 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक. बेनी की बढ़िया पारी, सिर्फ 15 गेंदों में 26 रन, दो बड़े बड़े छक्के मारे उन्होंने विशाल की गेंदबाजी पर, और उनके साथ हैं संतोष स्लीबा, लेकिन उसके बाद ज्यादा बल्लेबाजी नहीं. रागेंदु तक एक दो और बल्लेबाज हैं, और कम से कम तो 80 रन और बनाने हैं अगले 8 ओवर में. कौन बनाएगा? बढ़िया फ्लिक, काफी बढ़िया टाइमिंग, कम से कम 2 रन. मैं हूं चारू शर्मा, मेरे साथ विशाल. चलिए, कम से कम रन कुछ तेजी से अब बनना शुरू हुए बेनी के आने के बाद. लेकिन मैं ये फिर पूछना चाहूंगा, हैव यू बीन टू कोची टू सी द क्राउड हियर एट द सीसीएल बिफोर? क्या बात है, क्या आवाज, क्या वॉल्यूम ऑफ द नॉइज, इज टेरिफिक. डेसिबल्स आर अमेजिंग. यू नो, मुझे ये फीलिंग हो रही है सर, मैं मुंबई का हूँ और वांकडे में मैंने बहुत सारे मैचेस देखे हैं, लेकिन वो जो कलकत्ता वाली जो बात होती है ना, ईडन गार्डन वाली बात, आज यहाँ पर थोड़ी सी फीलिंग हो रही है. वुड यू एग्री विद मी? हाँ जी, आवाज़ के तौर पर. और आपने बहुत बढ़िया बात छेड़ी, ईडन गार्डन्स की बात. और लोग कहते हैं कि अगर मैं क्रिकेटर हो तो अगर मैं ईडन गार्डन्स में रन बना लूँ या वहाँ खेल लूँ, बहुत बढ़िया होगा. तो खैर, उसकी भी बात करेंगे. आप फैंटेसी लीग में भाग तो लीजिए, कम से कम facebook.com/CCL अपनी टीम बनाइए और खिलाइए उन्हें अपने मन में. सब खेल सकते हैं. हाँ जी, आपको एक्टर या क्रिकेटर होने की जरूरत नहीं है, हर कोई खेल. 2 रन पूरे किए. गुड रनिंग सर, गुड रनिंग, वेरी गुड रनिंग. वही तो बचा है क्योंकि बाउंड्रीज आ नहीं रही है, फील्डिंग इतनी बढ़िया है.
अब बीच में रन भी नहीं बनाए तो कैसे काम चलेगा? सर मुझे लग रहा है कि अगर ये इसी तौर से खेलते रहें, दे रन वेल बिटवीन द विकेट्स, गुड चांस कि 125-130 तक पहुंच सकते हैं, विच इज़ वेरी मॉडरेट। भाई चेन्नई रैनोज के विरुद्ध 150-160 के नीचे मतलब क्या है यार, तो कोई फायदा ही नहीं ना मतलब। लेकिन इतना कहना पड़ेगा कि केरला स्ट्राइकर्स ने पता नहीं कहाँ से आखिरी बॉल पर दो मैच तो जीत ही लिए हैं। बिल्कुल, दिस वन इज अ वाइड, जस्ट अबाउट विशाल, जस्ट अबाउट। हम कहाँ थे? ईडन गार्डन्स पर थे जी। तो वहाँ की सबसे बढ़िया कहानी ये है कि लोग हमेशा कहते हैं कि क्या किसी तरह से ईडन गार्डन में खेल लूँ या मैच देख लूँ। तो वहाँ का जो मेन पॉइंट ये है कि पहली गेंद पर जब कोई गेंदबाज आता है पहली गेंद करने के डेज फर्स्ट बॉल फुल टॉस लेकिन फील्डर मौजूद, तो फर्स्ट बॉल पे जो रोर अकंपनी करता है ना बॉलर के रनअप के साथ करके जो आवाज जाती है, क्या बात है, मतलब बल्लेबाज के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। I was fortunate enough कि एक बार मैंने वहां पर witness किया है, मैं ग्राउंड पे था और मैंने ये witness किया है। Exactly जो आपने बहुत अच्छा description दिया है, एक goose pimples आ जाते हैं, fabulous। और स्पेशली जब दादा वहां खेलते थे गांगुली, दादा की तो बात ही अलग है। फॉलो अस ऑन ट्विटर @CCL और हमें नहीं तो विशाल को फॉलो कर लो भाई, किसी को तो करो, क्योंकि बस एक्साइटमेंट ही एक्साइटमेंट CCL सीजन 4। वैसे चारू सर आपका ट्विटर हैंडल क्या है? यार मेरा बैड हैंडल है, मिस हैंडल है, अभी बताता हूँ। बाहर निकल के खेला लेकिन हवा में गई गेंद और सेफली पहुंच गए दोनों फील्डर्स के बीच में, भाग्यशाली रहे अरुण बेनी। Fortune favors the brave and I think that was a brave shot. हाँ जी, एक तो उन्होंने अपने कदमों का इस्तेमाल किया बाहर निकले जो कि अच्छा है, और एक फुल टॉस बनाई लेकिन बल्ले के बीचों बीच नहीं लगी, लगती तो खैर छक्का जाता, फिर भी सेफ, दोनों के बीच में गिरी, डेंजर हो सकता था। यू नो चारू सर, मुझे एक ऑब्जर्वेशन आपके साथ शेयर करनी है कि लगता नहीं है कि ये प्रोफेशनल क्रिकेटर्स नहीं है, कभी कभी भूल जाते हैं 20 ओवर्स के बीच में 7th-8 ओवर तक, मतलब ये हमें रिमाइंड करना पड़ता है अपने आप को कि देखिए ये फिल्म स्टार्स हैं। ट्रू यार, क्योंकि कई ऐसे हैं विशाल जो जिन्होंने काफ़ी अच्छी क्रिकेट खेली होगी अपने यूथ में, लेकिन क्या है कि जिंदगी कभी किसी को कहीं ले जाती है, कभी कहीं ले जाती है। तो ठीक है, हम कोई एक्टर बन गए, लेकिन ऐसा नहीं कि उन्होंने क्रिकेट पहला खेला नहीं हो या उनको क्रिकेट पसंद नहीं हो या क्रिकेट की ABC को नहीं जानते हो। और अब जिस तरह से आप देखते हैं मुंबई हीरोज साहब जी, आपका मतलब पूरा जुड़े हुए थे, जिस तरह से अभ्यास करते हैं, प्रयास करते हैं, सुबह सुबह नेट प्रैक्टिस पे जाते हैं, मतलब इतना सीरियसली लेते हैं, बड़ी सीरियसनेस है जी, बड़ी कमिटमेंट है, बड़ी सीरियसनेस है। और शूट के शेड्यूल के बीच ये सब करना, कभी कभी रात को भी फ्लड लाइट्स ऑन करके करना, फैबुलस। 13 ओवर समाप्त, 4 विकेट पर 79 रन। वेलकम बैक टू गोवा निकोफ्लिक्स CCL पावर्ड बाय पार्ले 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक। एक ओवर बीच में 15 रन के लिए गया, नवा ओवर, लेकिन उसके बाद भी इतने ज्यादा रन नहीं, और 13 ओवर के बाद सिर्फ 6 रन प्रति ओवर, यानी कि 120-125 का स्कोर। जानता हूं कि आखिरी सात ओवर में ज्यादा बनने चाहिए, खासतौर से अरुण बेनी जो 17 गेंदों में 30 रन पर खेल रहे हैं। और विशाल, आपने ट्विटर हैंडल पूछा था, बड़े शर्म के साथ, विनम्रता के साथ मैं बोलना चाहता हूँ, मेरा हैंडल है चारू ऑन स्पोर्ट्स। यू नो इट सूट्स यू ब्यूटीफुली, चारू ऑन स्पोर्ट्स, प्लीज आप फॉलो कीजिएगा, बहुत बढ़िया। अगर चाहें तो आई विल बी वेरी हैप्पी, थैंक यू वेरी मच विशाल फॉर आस्किंग। अरे एक ही रन लिया, थक गए, ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि रनिंग बिटवीन द विकेट्स में विशाल यही प्रॉब्लम है कि अगर फिटनेस लेवल बिल्कुल 100% नहीं हो तो ठीक है, 2-4-5-10 रन तो ले ली तेजी से, उसके बाद क्या होता है कि दोनों जो खिलाड़ी हैं, एक की फिटनेस अलग, दूसरे की फिटनेस अलग, एक बोले ले लो, दूसरा बोले नहीं, और हाँ ना हाँ ना में गुड नाइट। एग्जैक्टली, वो लखनऊ की पूरी पुरानी कहावत है ना, पहले आप। सर आप क्रिकेट से इतने सालों से एसोसिएटेड हैं, एंड ऑफ कोर्स वी ऑल रिस्पेक्ट योर एक्सपर्टनेस इन इट, मैं आपसे एक बिहाइंड द सीन्स वाली बात शेयर करना चाहता हूँ।
यू नो रिसेंटली फिलहाल ही मैं यहाँ पर रिसेंटली फिलहाल मैं अभी यहाँ ड्रेस रूम में गया था जो हमारे क्रिकेटर्स हैं वहाँ पर जो बुफे वहाँ पर लगता है इतना मतलब बढ़िया उमदा खाना होता है बिरयानी होती है बटर पनीर होता है ऑयली खाना होता है तो ये खा कर कैसे करते हैं मतलब देखिए आपने अच्छी बात की खाना तो बहुत होता है वहाँ पे बड़े बड़े बूफे लगे रहते हैं मतलब कम से कम 10-15 डिश लेकिन प्रोफेशनलिज्म आजकल इतना हो गया है अरे वेल डन फिर भी बाउंड्री नहीं देखिए फील्डिंग क्या बढ़िया है ओहो चेन्नई राइनोज यार रहम खैर खाने की बात लेकिन लगा बहुत रहता है लेकिन खिलाड़ी नहीं खाते और बाकी स्टाफ है और ये वो अनाम शनाम सब खा जाते हैं खिलाड़ी थोड़ा सा एक चावल का दाना और एक आधी रोटी खा के निकल जाते हैं मैं आपको बता दूं कि ये भी एक इनसाइड बात है लेकिन मैंने काफ़ी प्लेयर्स को काफ़ी मतलब शर्म आ जाती है मुझे कि इतना कैसे खाते हैं भाई एक बात है अगर हम बल्लेबाजी कर रहे हो और मान लीजिए मैं आउट हो गया लंच टाइम हो गया मैंने कहा खाओ और क्या करना बैठना ही तो है नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल और इतना जो एक्टिविटीज़ वो करते हैं सब हजम हो जाता है एंड रिमेन रियली रियली फिट फिटनेस लेवल्स आर फैंटास्टिक विदाउट क्वेश्चन ये बहुत बड़ी नई चीज़ आई है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में देखिए वो थर्ड मैन की तरफ कट करे जा रहे हैं लेकिन फील्डिंग इतनी बढ़िया है एक मिस फील्डिंग नहीं हुई और फील्ड पोजिशनिंग भी बहुत ही बढ़िया है फैंटेस्टिकली पोजिशन एक रन नहीं दे रहे हैं ये लोग राजीव पिल्ले बड़े निराश होंगे आज केवल 14 रन बना के आउट हो गए हवा में खेला विशाल का बड़ा कम से कम ये भी ठीक है अनदर डायरेक्ट थ्रो आओ भाई एक और ले रहे हो कि नहीं ले लो आ जाओ फटाफट वेल डन मेरे गिनती में तो कम से कम 4 या 5 डायरेक्ट थ्रोज आए हैं और वो भी बाउंड्री एरिया से विदाउट क्वेश्चन तो देखिए 14 ओवर समाप्त 4 विकेट पर केरला स्ट्राइकर्स 84 रन गोवा निकोफिक सीसीएल सीजन 4 पावर्ड बाय पार्ले 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक अगर केरला स्ट्राइकर्स इसी औसत से खेलते गए तो 120 बनाना भी मुश्किल हो जाएगा तो थोड़ा तो अब एक्सेलरेटर पर पैर डालना पड़ेगा और अरुण बेनी का ये सबसे बड़ा काम है 33 पर खेल रहे हैं 21 गेंदों में उनके साथ हैं स्लीबा 11 बनाकर 10 गेंदों में मैं चारू शर्मा और विशाल थोड़ा सा ब्रेक लेंगे भाई हमें भी खाना है सिर्फ अमोल और बलविंदर सिंधु को थोड़ी ना खाना है तो बलविंदर साधु और अमोल इन द कमेंट्री बॉक्स ऑल ओवर टू यू टिल द एंड ऑफ द इनिंग शुक्रिया चारू 6 ओवर बाकी 84 पे 4 केरला स्ट्राइकर्स थोड़ी बहुत तब्दीली करनी पड़ेगी उनको अपने स्ट्राइक रेट पर रन रेट ऊपर लेके जाना पड़ेगा वो एक मिसफील्ड और एक और रन मिलेगी 6 के औसत से खेल रहे बेनी हु 33 पे खेल रहे 21 गेंदों में और स्लेबा खेल रहे 11 पर 11 गेंदों में तो इन दोनों की साझेदारी काफी अच्छी बेनी ने अच्छे इसको स्ट्राइक रेट से रन कर रहे हैं 21 गेंदों में 33 रन कर चुके हैं ट्विटर क्वेश्चन आंसर्स पावर्ड बाय फ्रोल मंत्र मुग्ध वांट्स टू नो योर ड्रीम लाइन अप फॉर अ वुमन बहुत अच्छी फील्डिंग कर रहे हैं चेन्नई के टीम और पूरा प्रेशर बरकरार बनाए रखा है उन्होंने उनके ऊपर एंड द बेस्ट आंसर फॉर दैट ट्विटर क्वेश्चन वाज आइडिया ऑफ वुमन सीसीएल इज ग्रेट इट वुड बी फन टू वॉच प्रियंका एंड परिणीता टू ओपन द बैटिंग दीपिका पदुकोण टू ओपन द बॉलिंग वाओ दैट वुड बी सम मैच दैट्स द बॉल उदय दैट्स द बॉल सुपर बॉलिंग
And to the same question, we've got the second best answer too. And if actress playing in CCL4, then I support Shilpa Shetty as the captain of the team. A full toss gain yahan par khel diye mid wicket ki taraf aur ek aur chauka. Is chauke se unka score jata hai Bannow ke paas. Bowler pe pressure banaya unhone thode se bahar walk karke aur acha full toss ball ko square leg ke bahar maar diya chauke ke saath. मोमेंटम लगता है केरला की तरफ आना शुरू हुआ है और चेन्नई के बॉलरों को बॉलिंग टाइट रखनी होगी ताकि उनके पास मोमेंटम बना रहे. एक और बड़ा शॉट खेलने की कोशिश अब नाकामयाब रहे. 15 ओवर की समाप्ति पर 92/4. निकोफिक आपका फिर से स्वागत है. अच्छी मैच चल रही है. दोनों टीम पूरी पूरी कोशिश में लगी है कि इस मैच को अपने कंट्रोल में रखें, लेकिन मैच इस वक्त कंट्रोल मुझे लगता है कि चेन्नई के पास है जो फील्डिंग अच्छी कर रहे हैं और केरला के केरला स्ट्राइकर में बेनी ने अच्छे शॉट्स लगाए हैं और 23 गेंदों में 35 रन किए हैं और उनका साथ दे रहे हैं श्लेबा 15 रन 14 बॉलों में. हालांकि पहले चार बल्लेबाज कुछ खास असर नहीं कर पाए बट बेनी आकर इस मैच का थोड़ा सा नक्शा बदल दिया है. केरला स्ट्राइकर का स्कोर लेके गए 92 पर. 5 ओवर बाकी. भरत और विक्रांत ने शुरुआत की थी चेन्नई राइनोस के लिए. काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की थी उन्होंने और अब आए शाम. काफ़ी ठंडा दिखाई दे रहा है केरला स्ट्राइकर्स का कैंप. हालांकि उन्होंने लास्ट 5 ओवर में काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी की है और थोड़ा सा कंट्रोल वापस लाए. चौके छक्के लगाने पड़ेंगे सर. चौके छक्के तो लगाने पड़ेंगे ना. 5 ओवर बाकी है और उसमें 60 एक रन करेंगे तो 150 के आसपास पहुंचेंगे तो ये गेम बन सकती है. आपको CCL के स्कोर और ट्रिविया एक्सक्लूसिव MTS यूजर्स डायल कर सकते हैं 5-2-0-2-0 पर. और उसी नंबर पर अगर आप डायल करें तो हम आप टिकट्स CCL के मैच के और एक्साइटिंग प्राइजेस भी जीत सकते हैं. अच्छा शॉट लेकिन सीधे फील्डर के पास. फिर से अच्छी थ्रो. चेन्नई के फील्डर्स बहुत अच्छी फील्डिंग कर रहे हैं. उनकी थ्रोइंग भी अच्छी है और उसी की वजह से बैट्समैन पे भी प्रेशर बनाए रख रहे हैं. ये तो मानना पड़ेगा कि उनकी फील्डिंग काफ़ी बेहतरीन रही है इस सारे मैच में. जो अटेम्प्ट्स किए हैं लॉन्ग ऑफ लॉन्ग ऑन पे और जो कैचेस लपके हैं उन्होंने इवन हाई कैचेस. याद है एक कैच कवर्स में जो विशाल ने लिया था वो एक बेहतरीन कैच था और एक कैच जो उनसे छूटा था जो लॉन्ग ऑन पे लॉन्ग ऑफ पे छूटा था वो भी बहुत अच्छा कोशिश के बाद उनके हाथ से निकल गया. बहुत अच्छे से लपके थे
कैच के लिए, लेकिन जब गिरे तो बॉल हाथ से निकल गया। एक अच्छा एफर्ट था उस कैच पकड़ने का, लेकिन उसके बावजूद भी ना फील्डिंग अच्छी कर रहे हैं, और फील्डिंग से ही प्रेशर बन सकता है। 2020 में जो फील्डिंग अच्छी करेंगे, दो एक डॉट बॉल जाते हैं तो बैट्समैन पे प्रेशर आता है और वो गलत शॉट खेलने पे मजबूर होता है। मेरे ख्याल से चेन्नई राइनोस की टीम ये देख सकते हैं, यहाँ पे एक करारा शॉट कवर्स की तरफ और एक और चौका। इस चौके से केरला स्ट्राइकर्स जाते हैं एक रन दूर 100 रन की औसत से। ब्यूटीफुल शॉट और एक अच्छा अटेम्प्ट भी किया था कवर्स पे, पर हालांकि काफ़ी दूर था और काफ़ी पावर थी वो शॉट में। अच्छे जोर से शॉट खेला था, पावर के साथ खेला था। कवर्स के फील्डर ने काफ़ी कोशिश की बॉल रुकाने की, लेकिन बहुत तेज़ी से बाहर बाउंड्री के बाहर चले गया। अच्छा शॉट। हम बात कर रहे थे चेन्नई राइनोस की फील्डिंग की, मुझे यहाँ लगता है कि वो काफ़ी फिट टीम भी है, काफ़ी फिट लग रहे, और इसी के कारण उनका नतीजा है कि वो एक अच्छी फील्डिंग साइड भी। डेफिनेटली अच्छे फिटनेस बहुत ज़रूरी है हर किसी भी गेम खेलने के लिए, स्पोर्ट खेलने के लिए, और चेन्नई की राइनो के फिटनेस लेवल अच्छा है, पूरी टीम के प्लेयर्स का फिटनेस लेवल अच्छा है, इसलिए उनकी फील्डिंग में वो नज़र आता है। खास करके ये फॉर्मेट में, 2020 फॉर्मेट में आपकी फील्डिंग और फिटनेस लेवल काफ़ी हाई रहनी चाहिए। एक और करारा शॉट उसी दिशा में कवर्स की तरफ, बेहतरीन शॉट। शॉट के वजह से केरला स्ट्राइकर का स्कोर जाता है 104/4 विकेट। शॉट गेंद, ये देखिए मजबूती से खेला और काफ़ी पावर थी इस शॉट में। पिछली ओवर 12 रन आए थे और एक अच्छा ओवर साबित हुआ था केरला स्ट्राइकर्स को। उदय कुमार राइट आर्म मीडियम पेस बॉलिंग फ्रॉम पार्ले जीएन, जो एंड है हम कमेंट्री बॉक्स में बैठे वो एंड पार्ले जीएन है। इनकी साझेदारी काफी बेहतरीन साबित हो रही है केरला स्ट्राइकर्स के लिए। पिछले ओवर में 12 रन आए हैं, देखते हैं इस ओवर में कितने आते हैं। फ्लिक कर दिया है स्क्वायर की तरफ एक रन के लिए। बेनी ने आके काफी बेहतरीन बारी के लिए 40 रन पे नॉट आउट है। यू कैन वॉच ऑल द एक्शन ऑन www.youtube.com/ccl। Please go on that website and see all the action if you want to have a look at it. Ek important phase aa raha hai match mein, 4 over baki hai aur yahan par agar jo team momentum leti hai wo match mein upper hand hoga unka. Behtareen shot, bahut badhiya shot, off stump ke bahar thodi si gend aage thi aur badi जोर से कवर्स के ऊपर से मार दिया बेनी ने। खास बात थी ये शॉट में, काफी आसानी से खेल लिया, काफी आसानी से उन्होंने कवर्स के ऊपर से खेल लिया। हालांकि आसान शॉट है नहीं है, एग्जीक्यूट करना बहुत डिफिकल्ट शॉट है, बट काफी आसानी से खेल लिया। और बेनी और स्लेबा अब बारी को बहुत इम्पोर्टेंस दे रहे हैं। ये एक और छक्का,
काफी दूर तक गया ये शॉट, अपने बल्ले का और पावर का सही इस्तेमाल करते हुए पेनी का 50 रन पूरा। ये गेंद स्टंप में डाली और उन्होंने बहुत बेहतरीन छक्का मिड विकेट के ऊपर से मार दिया और अपने 50 रन पूरे किए और सिर्फ 28 बॉलों में। बहुत बेहतरीन बैटिंग कर रहे हैं और केरला स्ट्राइकर को ये फिर से गेम में ले आए हैं। अब ये है असली स्ट्राइकर केरला स्ट्राइकर्स के बेनी, जो अपने 50 रन पूरे कर चुके हैं सिर्फ 28 बॉल पे, 3 छक्के 3 चौके लगाए हैं। तकरीबन 180 के स्ट्राइक रेट से खेलते हुए उन्होंने ये केरला स्ट्राइकर्स की इनिंग्स को एक इम्पेटस दे दिया। अच्छी पोजीशन में अब लग रहे हैं, अगर ये इस तरह से और ये 20 ओवर खेल जाएं तो 150 रन बनने इनके रेंज में है। और ये वाइड बॉल, बॉलर पे प्रेशर बना दिया है दो बड़े शॉटों ने और जिसका नतीजा है कि बॉलर ऑफ स्टंप के बाहर डालने शुरू कर दिए और ये वाइड डाल दिया है। चेन्नई राइनोस थोड़े से प्रेशर में आते हुए, बहुत कम बार उनको प्रेशर में डाला गया है ये CCL 2014 में, बट अब की बार केरला स्ट्राइकर्स लास्ट 3-4 ओवर्स में काफ़ी प्रेशर डाल दिया है उन पे। मुझे लगा कि बैट को लग के गया है बॉल, तो विकेट कीपर के कंधे पे लगा, पर मैं कहूँगा एक ब्रेव मूव है कि विकेट कीपर आगे खड़े हुए हैं यहाँ पर। विकेट कीपर से लग के गया, बल्ले को लग के गया और विकेट कीपर के शोल्डर पे लगा। इतना आसान नहीं है उसको कैच करना, ये कहा जा सकता है कि विकेट कीपर ने 4 रन बचा लिए। हालांकि शोल्डर में दर्द होगी उनकी, लेकिन वो दर्द 4 रन बचाने की है। बिल्कुल सही बात, पर जैसे कि मैंने कहा है कि ये ब्रेव मूव है, ये दिस इज अ ब्रेव मूव के विकेट कीपर ऊपर खड़ा है और ऐसे भी हो सकता है कि कैच भी मिस हो सकता है, बट ये देख रहे हैं आप बेनी की 50 रन की बारी, आते ही उसने चौके और छक्के की बरसात की और दिस वाज अ शॉट ऑफ द डे। कवर्स के ऊपर से, कवर्स में और ये मिड विकेट के ऊपर से बहुत बढ़िया शॉट, और वो शॉट उनको 50 रन की ओर लेके गया। वेल प्लेड बेनी। That shows कि ग्राउंड के हर जगह पे वो खेले हैं, सारे जगह पे उन्होंने रन कर दिया, दोनों तरफ उनके रन हैं। 25 रन उनके लेग साइड पे हैं और 25 ही रन ऑफ साइड में भी किए हैं, तो दोनों तरफ बराबर के रन्स हुए हैं उनके, और शॉट्स भी दोनों तरफ लगाए उन्होंने अच्छे और बेहतरीन शॉट्स लगाए हैं। 2020 जो फॉर्मेट है उसमें आपको बड़ी गेम खेलनी बहुत ज़रूरी है, जो चौके और छक्के मार सकते हैं वो मैच का पहलू बदल सकते हैं, वही प्लेयर्स होते हैं जो मैच को कम्प्लीटली चेंज कर सकते हैं। 17 ओवर की समाप्ति पर 116 पे 4। The very dazzling,
Rajiv Pillai, the captain of the Kerala Strikers. It is noisy, it is loud. How are you feeling? Well, that is the specialty of Kerala. Whenever you come here, you get the jam-packed stadium over here. Around 50,000 has come. And they just keep on supporting us, whatever we do. This is amazing. Of course it's amazing, because it pushes you to go harder, to work harder, to play harder. So how is the spirit right now amongst everybody in the team? The spirits are pretty high, in fact. We started practicing long back. We started practicing as a team, I guess, for 15-20 days, but then individual practice was going on. So the spirits are pretty high and guys are pretty charged up. When you have this kind of crowd, obviously you felt like playing well. Of course, and I think there's another high of when you're playing in your own home ground. How do we feel like playing in our own home ground? It's always amazing. It's a privilege to be a part of this, in fact. All the legends are played in this ground, and we have two 5-wicket hauls of Sachin Tendulkar, sir. That's a great Sachin, Ramesh Tendulkar, in the same stadium. So it's a privilege to be a part of the team who is playing in this ground, in fact. What advice do you give to your teammates? What do you tell them before you're going to go and play the match? No, I'm not that good enough to advise my teammates. They are better players than me, so I just say go enjoy themselves. That's it. Well, I think that is the winning spirit. Have fun, and I hope that the best team wins. And well, with all this cheering and support, I'm sure you guys will be in top shape and the results will be great. Thank you so much. Well, now it's back to you. और बड़ा शॉट और ये लगा एक और छक्का. Kerala Strikers are striking big towards the end of this innings. 124 पे चार और ये बेहतरीन शॉट था. थोड़ी सी विट आउटसाइड ऑफ स्टंप, उसका पूरे पूर फायदा उठाते हुए. पॉइंट के ऊपर से सिक्स मार दिया उन्होंने, थोड़ा सा स्लाइस कर दिया बॉल को. थोड़ी सी सहवाग वाली शॉट थी जी, बिल्कुल. बहुत बहुत बेहतरीन बैटिंग कर रहे हैं. काफी जाने जाते हैं सहवाग पॉइंट के ऊपर से छक्का मारने के लिए. और यहाँ पे हम देख रहे हैं बहुत बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं. एक अच्छा स्कोर खड़ा कर रहे हैं केरला स्ट्राइकर्स को. There's an appeal by the wicket keeper. बिल्कुल मिस किया बॉल विकेट कीपर ने, सिर्फ प्रेशर डालने के लिए कि वाइड बॉल ना दिया जाए, उसलिए अपील की. टॉप एज और ये एक और बाउंड्री और एक बाउंड्री. हर रन कैसे भी आए, स्कोर बुक में ये नहीं आता कि टॉप एज लगी है और विकेट कीपर के ऊपर से गया है. स्कोर बुक में यही आता है कि चार लिखे जाएंगे और संतोष के खाते में. इस फॉर्मेट में रन कैसे भी आए वो लेने चाहिए. और इस बार एक टॉप एज लगी और कीपर के ऊपर से चली गई. But Kerala Strikers, that's very well bowled. Miss kar gaye ball aage thi Yorker length. 18 over, 129 run, 4 wicket. कि पहले चार बल्लेबाज कोई खास असर नहीं कर पाए केरला स्ट्राइकर्स के लिए, बट जो पेनी और स्लेबा ने करके दिखाया है यहाँ पर, इसके वजह से वो 129 पर चार पाए जा रहे हैं
बेनी स्टिल बैटिंग कर रहे हैं 57 रन्स पर और स्लेबा 27, उनकी पार्टनरशिप हो गई है 67 रन्स की, सिर्फ 43 बॉल्स में वो पार्टनरशिप आई है, इसीलिए केरला स्ट्राइकर्स 129 पर चार है अभी। इन दोनों की पार्टनरशिप ने केरला स्ट्राइकर को एक अच्छी मुकाम पे ला रखा है और दो और बाकी हैं, अगर दो और अच्छे निकाल देंगे तो मुझे यकीन है कि ये 150 तक पहुंच सकते हैं और वहां से ये गेम अच्छी बनती है जहां पे केरला स्ट्राइकर ये मैच जीत सकते हैं अगर अच्छी बॉलिंग और फील्डिंग करेंगे जिस तरह चेन्नई ने की। काफ़ी रोमांचकारक मैच चल रहा है यहां पर कोची में और CCL 2014 में आप फॉलो कर सकते हैं ट्विटर पर। लो फुल टॉस था, मिस कर गए पर लेग बाय है लगता है, एक रन मिला 130 चार ओवर चार विकेटों पे। अभी फॉर्म में आया है केरला स्ट्राइकर्स का कैंप, थोड़ी खुशी दिखाई दे रही है फेस पर और थोड़ा मोमेंटम शिफ्ट हो गया है यहाँ पर। अपील की बॉलर ने और नकार दिया अंपायर ने, मुझे लगता है कि किस्मत वाले थे, शायद बहुत क्लोज डिसीजन होगा पर नॉट आउट दिया अंपायर। वेल दे वांट टू रिव्यू द डिसीजन ऑफ द अंपायर। Have to wait and watch. इसमें क्या होता है, थर्ड अंपायर डिसीजन लेंगे, द फील्ड अंपायर ने नकार दिया था और चेन्नई राइनोज डेस्परेट है एक विकेट के लिए यहाँ पर, क्योंकि ये पार्टनरशिप काफी अहम भूमिका निभा रही है केरला स्ट्राइकर्स। नो बॉल इज नॉट द क्वेश्चन, लेट्स मूव अहेड। मेरे हिसाब से गोइंग डाउन द लेग साइड, जिस एंगल से जा रहा है मुझे भी लगता है कि शायद लेग स्टंप मिस कर जाए, लेकिन ये देखना है कि थर्ड अंपायर क्या डिसीजन देते हैं। काफी बाहर निकले थे और शायद उसकी वजह से बच जाएं, उस एंगल से बॉल मुझे लगता है काफ़ी पीछे जाना है और भी, और शायद लेग स्टंप मिस हो जाए। और एक बड़ा शोर होने वाला है ये स्टेडियम में, क्योंकि देखना ये है कि थर्ड अंपायर क्या देते हैं। इट्स डिक्लेयर्ड नॉट आउट, अच्छा डिसीजन क्योंकि वो स्टेप आउट होकर उन्होंने मारने की कोशिश की थी जिसकी वजह से मुझे लगता है वो बच गए, अगर वो क्रीज में से मारते तो शायद आउट दिए जा सकते थे, क्रीज में से मारते तो शायद बल्ले में भी लगती बॉल वो भी हो सकता है। एक और बड़ा शॉट खेलने की प्रयास उनका, बट रेयर मिस हो गई है बॉल उनके। एक सौ तीस ऑलरेडी हो गए और डेढ़ ओवर बाकी है, दो गेंदे बाकी, देखना यह है कि केरला स्ट्राइकर्स कितने पे खत्म होती है। अच्छा शॉट था लेकिन सीधे शॉट फाइंड के हाथ में गया और एक रन मिला, लेग स्टंप के बाहर गेंद थी। You can watch all the action on youtube.com/CCL. ज़रूर जाना इस वेबसाइट पे और फॉलो करना गोवा निकोफिक CCL powered by Parle 2020 cookies and Panasonic. Brilliant, spectacular stadium.
electrifying out here in the middle, because Kerala strike is the home ground for them. They've come in numbers to watch their stars play cricket. दोनों टीमों के चेहरे पे खुशी नजर आती है और 19 ओवर में 133 रन 4 विकेट खोकर केरला स्ट्राइकर का स्कोर। Nicofix CCL Season 4 powered by Parlay 2020 Cookies and Panasonic. The CCL exclusive radio partner, India's number one radio station, 92.7 Big FM. Suno Sunao, Life Banao. Kerala strikers at the moment, 133 par 4. Penny batting kar rahe hai, behtareen 58 run ki ausat se. Aur Sleba batting kar rahe hai, 29 run. Aur ye upar गई गेंद, कोशिश की, बहुत बेहतरीन कोशिश की लेकिन कैच नहीं पकड़ पाए चेन्नई के फील्डर और दो रन मिल गए। एक रेयर मिस चेन्नई की फील्डर के, मुश्किल कैच था लेकिन कोशिश बहुत अच्छी थी। काफी मुश्किल कैच, एक टॉप एज लगा और ये देखिए इट्स बहुत मुश्किल होती है जो शोल्डर के ऊपर से पीछे जाती है वो काफी मुश्किल कैच होता है लेकिन बहुत अच्छी कोशिश की थी और ये कवर्स की तरफ खेला एक रन के लिए स्लेबा ने। बहुत डिफिकल्ट चांस बट एफर्ट को मानना पड़ेगा चेन्नई राइनोस के तरफ से क्योंकि बहुत बेहतरीन फील्डिंग की है राइट फ्रॉम द स्टार्ट। ऊंचा उठा दिया है, देखना यह है कि फील्डर लपक पाते हैं कि नहीं। और ये ड्रॉप के कमेंटेटर्स कर्स इसको कहते हैं। अभी हम प्रशंसा कर रहे थे उनकी फील्डिंग की और विष्णु ने एक आसान सा कैच ड्रॉप कर दिया है। उनके हाथ से गेंद निकली, वो फिर पकड़ने की कोशिश की, फिर पकड़ने की कोशिश की, मिस हो गई। दूसरे फील्डर दोनों के हाथ से मिस हो गई। ओ, एक रन आउट हो सकता है और आसान सा रन आउट। फिर स्लेबा चाहते थे स्ट्राइकिंग एंड पर वापस आने और एक आसान सा रन आउट हो गया। बेनी ने मिस किया बॉल, स्लेबा पहले दौड़ चुके थे और विकेटकीपर ने बहुत समझबूदी से बॉल बॉलर के हाथ में दे दिया और बॉलर ने आराम से जाके बेल्स गिरा दी। 138 पे 5। उछाल दिया बॉल हवा में और ये बाहर। सिक्स, बेहतरीन शॉट बेनी का जो अच्छी स्ट्राइक रेट से खेल रहे हैं और ना जो उनका लक्ष्य है उसकी तरफ बेनी अपनी टीम को ले जा रहे हैं। और काफी बेहतरीन शॉट गई, काफी ऊंची गई थी, लॉन्ग ऑफ के फील्डर ने कोशिश की मगर
10 meter under. Well, tremendous shot by Benny. He has given this Kerala Strikers innings a real impetus what they needed. Last ball of the match. Oh, another good strike. Oh. This is over covers. बेहतरीन शॉट और क्या फिनिश की है दो गेंदों में दो छक्के लगाकर बेनी ने उसकी टीम को एक अच्छा मोमेंटम दे दिया है और क्या स्ट्राइक है देखो ग्रांत ने बॉल की लेंथ बॉल और इस दफा कवर्स के ऊपर से मार दी बहुत बेहतरीन थोड़ा सा रूम था बॉल ऊपर थी और बहुत बेहतरीन शॉट खेला और बहुत जोर से मारा पावर के साथ मारा और बॉल बाउंड लाइन के बाहर ये देखिए काफी खुश है राजीव पिल्ले उनको हक कर रहे हैं और ये कहता है कि उनको एक मोमेंटम मिल गया है डेफिनेटली एक मोमेंटम मिल गया है 150 रन 5 विकेटों पे उन्होंने 20 ओवर में कर लिए हैं बेनी वाज आउटस्टैंडिंग नॉट आउट ऑन 72 ऑफ जस्ट 39 डिलीवरीज उनको Brilliant playing, what that delicate touch, right down third leg and beautiful shot, coming down on his knees and whacking it, drop ho gaya catch but a great attempt anyways. Another great one coming down the pitch and whacking that for four. Beautifully. Har direction mein unhone ek bhi shot nahi chuka. Great stuff aur zyadatar jo aap dekhenge chart, wo many ne hit hai. Beautiful, beautiful batting by Kerala. Few lucky hits. Few lucky hits, but it all counts. 2020 game में यही खासियत है कि आप कभी-कभी एक edge से भी एक चौका या छक्का भी मार सकते हैं. Talking about Sixers, have a look at the Super Sixers. Beautiful shot. Pivoted on his waist and hit that, and a similar one with similar treatment. Shot going, but you've got to hit them. Clear hit. Smooth as a whistle. 4-6. 22 runs just in field. Thank you, Vishal. Go on Nicofix CCL4, powered by Parley 2020 Cookies and Panasonic. में आपका एक बार फिर स्वागत है. 151 रन बनाने हैं चेन्नई राइनोस को और उनके लिए दोनों सलामी बल्लेबाज मैदान में आते हुए लेकिन मेरे साथ हैं मैं हूं चारू शर्मा मेरे साथ हैं बलविंदर सिंह संधू और ये कहना पड़ेगा बलू कि कहां 120 बनाने मुश्किल लग रहे थे केरल स्ट्राइकर्स के लिए और क्या बढ़िया पारी खेली अरुण बेनी ने 150 तक पहुंचा दिया दो बेनी ने और श्लेबा ने दोनों ने बहुत बेहतरीन पार्टनरशिप की और पार्टनरशिप का नतीजा ये हुआ कि 150 तक पहुंच गए 120 की उम्मीद नहीं थी लेकिन वहां तक पहुंच गए कप्तान माफ कीजिएगा 28 रन बनाए उन्होंने अभी तक दो मैचेस में उनका तीसरा मैच है स्ट्राइक रेट भी कुछ खास नहीं सिर्फ 100 23 रन बनाए एक में 5 रन दूसरे मैच में मुंबई हीरोज के विरुद्ध 23 रन बनाए और आज मौका है कप्तान को बहुत बढ़िया कैच लिया उन्होंने दो तीन विक्रांत की गेंदबाजी तो अच्छी रहती है लेकिन ये जो दोनों विशाल और विक्रांत हैं विक्रांत खासतौर से बेहतरीन बल्लेबाज कंसिस्टेंटली रन करते हैं और राइट हैंड बैट्समैन तीन मैचों में 75 रन किए हैं 37 की औसत पे 156 का स्ट्राइक रेट है उनका अच्छे खिलाड़ी हैं अच्छा स्ट्राइक है अच्छे शॉट्स खेलते हैं क्रिकेटिंग शॉट्स खेलते हैं पिछले मैच में कर्नाटका के विरुद्ध उन्होंने मैन ऑफ द मैच परफॉर्मेंस किया था अर्धशतक भी दो विकेट भी लिए थे और केरला स्ट्राइकर्स के लिए शुरुआत करेंगे पार्ले जीएन से मणिकुट्टन जिन्होंने कुछ खास रन नहीं बनाए आज लेकिन अच्छे गेंदबाज हैं हल्की सी मूवमेंट है बलविंदर सिंह संधू जरूर अप्रिशिएट करेंगे जब बॉल को हल्का सा बाहर निकालते मणिकुट्टन और अगर शुरुआत अच्छी हो जाए केरला स्ट्राइकर्स की दो तीन विकेट अगर शुरू शुरू में ले लिए तो चेन्नई राइनोस को जरूर कुछ सोचना पड़ेगा 150 रन बने हैं तो दोनों टीमें खुश हैं चेन्नई को लगता है कि उनके सपोर्टर भी खुश हैं केरला स्ट्राइकर के भी खुश हैं पहली बॉल थोड़ी सी शॉर्ट ऑफ लेंथ 150-151 बनाना इतना आसान नहीं और प्रेशर देखिए एक तो होम क्राउड का सपोर्ट है केरला स्ट्राइकर्स को और चेन्नई राइनोज पिछली बार टाई की वजह से थोड़ा तो उनमें भी उनके कैंप में भी टेंशन होगा लेकिन मैंने जो स्क्रीन पे दिखाई दिए कि दोनों टीम के सपोर्टर्स जो बैठे हैं बाहर दोनों खुश थे चेन्नई स्ट्राइक
राइनोस को लगता है कि वो 150 रन कर लेंगे और इन्हें लगता है कि इन्होंने अच्छा रन कर लिए, तो दोनों खुश हैं इस वक्त। अब आगे देखना कि क्या होता है। बहुत बेहतरीन बॉल, क्यों खुश हुए कि नहीं, हल्की सी बाहर निकली अच्छी बॉल की, अच्छी लाइन डाली और बैट्समैन बीट हो गए। विशाल विक्रांत जैसा बल्लेबाज भी चूक गया, बहुत ही अच्छी गेंद थी, थोड़ी सी आगे की इसलिए हिली भी। फॉलोअर्स ऑन ट्विटर @CCL, और जो भी कुछ हो रहा है, खबर है, कुछ प्राइज है, कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, कौन मुस्कुरा रहा है, कौन निराश है, सब कुछ आप ट्विटर पर देख सकते हैं, सुन सकते हैं और अपने भी ट्वीट्स भेजते रहिए। वाह क्या शॉट है मणिकुट्टन, ऑलराइट कम ऑन। जैसे जैसे दिन बढ़ता गया है, ये उछाल भी इस पिच की थोड़ी सी इनकंसिस्टेंट है और नीचे होती जा रही है उछाल। बहुत सही है चारों आपका ऑब्जर्वेशन, बाउंस थोड़ी कम होती जा रही है पिच में, और अब देखना ये कि इस बाउंस का फायदा उठा सकते हैं कि नहीं। आप फेसबुक पर भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं आप www.facebook.com/CCL। सीधा चौका, पहले रन, अच्छी गेंद नहीं थी, शॉट वेरी फार आउटसाइड ऑफ स्टंप, अगर छोड़ देते तो वाइड, लेकिन अच्छा करारा शॉट और शायद छक्का हो गया, बाहर चले गया बाउंस। शॉट थी, विक थी, बैट्समैन बाहर निकले, उन्होंने शॉट डाल दी और बहुत बेहतरीन छक्का लगा दिया। एक तरह से टेस्ट ऑफ हिज ओन मेडिसिन, नॉट मणिकुट्टन, लेकिन जिस तरह से बेनी ने छक्के मारे थे आखिरी ओवर में विक्रांत की बॉलिंग पर, विक्रांत ने कहा अच्छा चलो मैं भी दिखाता हूं, बल्ला मेरे हाथ में भी है। चेन्नई रैनोस के विकेट कीपर जिनके कंधे पर काफी चोट लगी थी, रमना शायद 3 नंबर पर आएंगे। और सभी सुनने वालों को ये याद दिला दूं कि इस साल CCL में एक नया नियम हमने लागू किया कि पहले 6 ओवर में सिर्फ कैटेगरी 1 यानी कि जो बड़े स्टार्स हैं वही बॉलिंग और बैटिंग कर सकते हैं। मणिकुट्टन चौका देने के बाद किस तरह की गेंद, बेहतर गेंद और ड्राइव कर दिया एक रन के लिए कवर्स की तरफ, कि नहीं रन नहीं लिया, सॉरी। हाँ ये अच्छा शॉट था करारा, लेकिन उसके नीचे नहीं आ पाए, काफी फुलिश, बहुत ही फुल लेंथ की गेंद थी। गुड कमबैक डिलीवरी, गुड रिप्लाई बाय मणिकुट्टन, पहले ओवर में सिर्फ एक छक्का फिलहाल। फिर से अच्छी गेंद, अच्छी लाइन पे डाली, ड्राइव किया मिड ऑफ की तरफ और एक रन दौड़ लिए, 7 रन एक ओवर में। Three V's on the top. Vikrant, Vishal, Vishnu शायद 3 नंबर पर आए, पृथ्वी, संजय, शरण। संजय ने आज अच्छी गेंदबाजी की, रमना और श्याम, वहां तक बल्लेबाजी है चेन्नई रैनोस के लिए। आप देख रहे हैं गोवा निकोफिक CCL Season 4 पावर्ड बाय पार्ले 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक, और एक्सक्लूसिव रेडियो पार्टनर हमारे हैं इंडिया नंबर 1 रेडियो स्टेशन 92.7 बिग FM। सुनो सुनाओ लाइव बनाओ। राजीव पिल्ले पार्ले 2020 कुकीज एंड से कप्तान, आज रन नहीं बना पाए, बड़े निराश थे। बल्ला मतलब गेंद हवा में उछाली और विशाल का एक बढ़िया कैच। अब मौका है राजीव पिल्ले का गेंद से कुछ कर दिखाने का, लेकिन मेरे साथ बलविंदर सिंह साधु, उनके पैर में हमेशा कुछ चोट सी रहती है, हैमस्ट्रिंग वगैरह, इसलिए खास गति नहीं उनकी गेंदबाजी में राजीव पिल्ले की, थोड़ा ज़्यादा ही ओवर डेवलप कर दिया अपने आप को। एक्शन देखना होगा,
अच्छा शॉट खेले, कवर्स और मिड ऑफ के बीच में से मार दिया और चार रन के लिए। जी मैंने पहले ही कहा था विक्रांत इज अ वेरी डेंजरस बैट, और जो आखिरी गेंद पर सिंगल लिया था उसका पूरा फायदा उठाते हुए विक्रांत ने अपना बायां पैर बाहर निकाला और करारा शॉट स्लाइटली अप इन द एयर बट वेरी सेफ टू द लेफ्ट ऑफ मिड ऑफ। राजीव पिल्ले को लेंथ बॉल नहीं करनी पड़ेगी, थोड़ा या तो ज्यादा फुल या स्लाइटली बैक ऑफ लेंथ, लेकिन एक बार फिर वो पैर की चोट की वजह से जो हैमस्ट्रिंग या क्वाड्रिसेप या घुटने के आसपास जो चोट है उसकी वजह से काफ़ी मुश्किल उनके लिए। मुझे लगता है वो बॉडी बिल्डिंग मसल बनाने के चक्करों में थोड़े ज़्यादा स्टिफ हो जाते हैं और उसमें हैमस्ट्रिंग टाइट हो जाती है और जिसकी वजह से चोटें आ सकती हैं। क्या शुरुआत है, राजीव पिल्ले बहुत ही निराश होंगे कप्तान, और अपने पहले ओवर में पहली बॉल पर चौका, दूसरे बॉल पर छक्का, लवली पुल इनसाइड द लाइन एंड ही थ्रो इज बैट एट इट, बहुत ही बेहतरीन शॉट, शॉर्ट बॉल थी और सही तरीके से उसको सजा दी छक्का मार के। मुश्किल दिन केरला स्ट्राइकर्स के लिए, उनके बल्ले से शुरुआत ठीक नहीं थी, अब गेंद से भी शुरुआत ठीक नहीं, लॉट्स ऑफ प्रेशर ऑन राजीव, एक बार फिर स्क्वायर कट और बैकवर्ड पॉइंट के बाएं से इतनी तेजी से गेंद निकली कि उन्हें समय नहीं मिला रोकने का, 4-6-4। बहुत बेहतरीन शॉट, तीन शॉट देखने को मिले, एक कवर्स के थ्रू, एक पुल जो सिक्स मारा और एक चौका जो स्क्वायर कट। विक्रांत ने बहुत बेहतरीन प्रदर्शन किया अपने रेंज ऑफ शॉट्स का। डायल करें 5-0-5-0-5 एक्सक्लूसिव फॉर एमटीएस यूजर्स और अपने फेवरेट सेलिब्रिटी से लाइव बातचीत करें। बड़ा रिलीफ होगा राजीव पिल्ले को, बच गया भाई, बच गया। केरला स्ट्राइकर्स के समर्थक काफी परेशान, फ्लिक और एक और चौका मिलेगा, बहुत ही महंगा ओवर कप्तान का, 18 रन का ओवर अब तक हो चुका है और एक बॉल बाकी है, कप्तान की गेंद को सही तरीके से पनिश किया जा रहा है और अच्छे शॉट्स खेल के विक्रांत। हाँ जी, थोड़ा लेग स्टंप की तरफ ड्रिफ्ट जरूर कर रही थी गेंद, वो इतनी खराब भी नहीं थी, लेकिन जैसा आपने कहा बढ़िया शो अभी तक, एक और पुल और एक और चौका, इस मैच का सबसे महंगा ओवर, राजीव पिल्ले जरूर बहुत निराश होंगे, 22 रन गए, दो ओवर समाप्त बिना कोई विकेट खोए, चेन्नई राइनोज 29 रन। गोवन निकोफिक्स CCL पावर्ड बाय पार्लेट 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक आपका स्वागत करते हैं। पिछला ओवर राजीव पिल्ले का इस मैच का सबसे महंगा, 22 रन, न मुंह छुपाए तो कहां राजीव, और एक तरह से राहत मिली केरला स्ट्राइकर्स को क्योंकि विक्रांत ने, विशाल कप्तान फिलहाल स्ट्राइक पर हैं और उनका यही काम है जिस तरह से विक्रांत खेल रहे हैं कि विशाल बस सिर्फ एक ही रन बनाए और विक्रांत को स्ट्राइक पर लाएं। पिछले ओवर के आक्रमण को शायद हम फिर वापस देख सकते हैं, ये देखिए वो सही स्ट्रेटजी होगी कि विशाल सिंगल निकालते रहे, एक एंड पे
विकेट ना गिरने दें, और दूसरे एंड पे जिस तरह से विक्रांत शॉट्स खेल रहे हैं उनको ज़्यादा स्ट्राइक दी जाए। लेकिन विशाल ने भी कवर्स के ऊपर से मारा, लेकिन एक ही रन मिलेगा उन्हें। तो पिछला ओवर एक बार फिर देखिए, ये था, ये तो खैर मणिकुट्टन का पहला ओवर जहाँ 6 रन बनाए, और ये राजीव पहले पहले ड्राइव फिर पुल 6 रन के लिए। ये देखिए क्या जोरदार कट, रोकने का सवाल नहीं, फिर फ्लिक, मिड विकेट, और आखिरी गेंद पर एक और बेहतरीन पुल, 22 रन बनाए राजीव पिल्ले के पहले ओवर में इस आदमी ने। विक्रांत बेहतरीन एक्टर और बहुत ही बढ़िया क्रिकेटर। फिर से पुल करने की कोशिश की, लेकिन मिडॉन के पास गई एक रन के लिए। 13 बॉल खेले हैं और 30 रन बैटिंग कर रहे हैं। बॉलिंग सेलेक्ट में सबसे आगे आफ्ताब शिवदसानी, सलमान खान उनके पीछे 18%, मनोज तिवारी बहुत ही बढ़िया इंसान, कप्तान भोजपुरी डबंग्स के 17%, अपूर्वा लाखिया बेहतरीन पारी मुंबई हीरोज के लिए 16%। बस करते रहिए, ओ थोड़ा सा सामने गिरी एक्स्ट्रा कवर के। हुआ में थी लेकिन कैरी नहीं की, लकी रहे, बच गए। आपने विक्रांत की बात की थी, 30 रन सिर्फ 13 गेंदों से, यानी कि स्ट्राइक रेट 230, इससे बेहतरीन और क्या हो सकता है T20 गेम में। ट्रू स्टार फिलहाल विशाल, विशाल सिंगल निकालने की ताड़ में बीट हुए। इतना बुरा भी शॉट नहीं था, ऑफ स्टंप के बाहर जगह थी, चूक गए, लेकिन अगर बल्ले का कुछ पोर्शन लेती गेंद तो थर्ड मैन के क्षेत्र में 4 रन मिल सकते थे। थर्ड मैन इज अप इनसाइड द 30 यार्ड सर्कल अलोंग विद बैकवर्ड पॉइंट, दैट्स द ट्रैप बिहाइंड स्क्वायर ऑन द ऑफ साइड। भारी भीड़ कोची के मैदान में, फिर से बीट हुए, फिर से थर्ड मैन की तरफ खेलने की कोशिश की, लेकिन 3 ओवर में 31 रन बिना विकेट खोए चेन्नई रायनोस। आप देख रहे हैं गोवा निकोफिक CCL 4 पावर्ड बाय पावरली 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक। सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग का पूरा मजा उठाइए जहां भी आप देख रहे हो, या तो टेलीविजन पर या रेडियो पर। अगर आप सुनना चाहते हैं तो हमारे एक्सक्लूसिव रेडियो पार्टनर इंडिया नंबर 1 रेडियो स्टेशन 92.7 बिग FM सुनो सुनाओ लाइव बनाओ, सारी अपडेट्स वहां भी मिलेंगी, और ट्विटर पर, फेसबुक पर, जहां भी आप चाहें। लेकिन इस एक्शन को, इस मिशन को जरूर फॉलो कीजिए। जो सेलिब्रिटीज हैं, एक्टर्स हैं, वो पूरा जी जान दे के अभ्यास करके क्रिकेट दिखा रहे हैं, कितना आगे बढ़ सकते हैं। सुरेश नायर राजीव पिल्ले को रिप्लेस करते हुए एक रन के लिए, विक्रांत ने लॉन्ग ऑफ की तरफ मार दिया, और पहले 6 ओवर में ऑफ स्पिनर बॉलिंग कर रहे हैं तो काफी बहादुर हैं 2020 क्रिकेट के लिए। हाँ जी, लेकिन लगता है कि थोड़ा सा डेस्परेट हो गए, क्योंकि पहले 6 ओवर में मैंने कहा था द लीडिंग स्टार्स यानी कि कैटेगरी 1 के स्टार्स को सिर्फ गेंदबाजी करनी है। राजीव पिल्ले 22 रन के लिए गए, तो रिप्लेसमेंट तो करना ही था। एक बार फिर प्ले एन अमेस विशाल, तीसरी बार प्ले एन अमेस आउटसाइड ऑफ, और जब तक विशाल स्ट्राइकिंग एंड पर हैं तो केरला स्ट्राइकर्स को काफी उम्मीद रहेगी। विक्रांत आ गए तो काफी मुश्किल बनेगी केरला स्ट्राइकर्स के लिए, और ये उम्मीद भी रहती है कि रन नहीं आएंगे उस तरफ,
आउट होने के भी चांस होते हैं। हवा में गई गेंद और उसके नीचे कौन आ रहे हैं, बहुत ही आसान कैच राजीव पिल्ले द्वारा, बहुत बढ़िया पहला विकेट गिरा। कप्तान विशाल कुछ खास नहीं कर पा रहे थे मैदान में, बड़ा शॉट मारने की कोशिश और ऑफ स्पिनर सक्सेसफुल रहे, आसान कैच राजीव पिल्ले के लिए, बल्ले से कुछ खास नहीं कर पाए, गेंद से नहीं कर पाए राजीव पिल्ले, लेकिन कैच जरूर लिया, इत्मीनान से लिया। मैंने कहा ये मिस कर रहे थे और हवा में मार दी, कैच लिया राजीव ने बहुत बेहतरीन। विशाल एक रन बनाकर आउट हुए सात गेंदों में, पहला विकेट गिरा चेन्नई राइनोस का 32 पर। और गोवन निकोफिक्स CCL पावर्ड बाय पार्ले 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक स्वागत करते हैं आपका फिर से। और विष्णु नए बैट्समैन हैं, 3 मैच खेल चुके हैं, 67 रन किए हैं, 33 की औसत है, अच्छा स्ट्राइक रेट विष्णु का 160 और कुछ, यानी कि रन बनाते हैं तो तेजी से बनाते हैं। सुरेश नायर के लिए पहली ओवर में सफलता, एक ही रन दिया है और एक विकेट। एक बार फिर देखिए विशाल ने राजीव पिल्ले का कैच लिया था, विशाल ने जब बल्लेबाजी की हवा में गेंद गई तो विकेट किसने लिया, कैच किसने लिया, राजीव पिल्ले ने। सो लाइक फॉर लाइक कप्तान ने लिया कप्तान का कैच दोनों ही तरफ और केरला स्ट्राइकर्स के डगआउट में खुशी ही खुशी। खराब गेंद थी लेकिन बच गए, ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। विक्रांत चूक गए, बहुत ही खराब गेंद थी, 4 रन मिलने चाहिए थे लेकिन सीधी चेत रक्षक के पास गई, बैकवर्ड पॉइंट बीट हो गए बॉल, एक दूसरा समझिए उसे, विक्रांत बीटन, 4 ओवर खत्म, 1 विकेट पर 32 चेन्नई राइनोज। CCL season 4 powered by Parlay 2020 cookies and Panasonic. आपका एक बार फिर स्वागत है सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग 2014। विशाल कप्तान वापस डगआउट में लेकिन विक्रांत बेहतरीन पारी, 31 रन केवल 17 गेंदों में, उनके साथ विष्णु हैं और केरला स्ट्राइकर्स ने कम से कम एक विकेट तो लिया लेकिन अब भी 150-151 का जो लक्ष्य है चेन्नई राइनोज के लिए काफी आसान। मणिकुट्टन ने अब तक 2 ओवर किए हैं, 9 रन दिए, कोई सफलता नहीं लेकिन 2 किफायती ओवर। क्रॉस आके खेला विष्णु ने लेकिन एक रन फिर भी आसानी से मिला। बलविंदर सिंह सांतू इज ऑन अ शॉर्ट ब्रेक और मेरे साथ हैं मेरे युवा दोस्त एवरग्रीन अमोल मजुमदार और सही वक्त पर अभी फैंटेसी सेलिब्रिटी लीग में कम से कम इनका नाम तो होना चाहिए। यू कैन प्ले एंड स्टार्ट योर ओन टीम एट www.facebook.com/CCL। Amol Mazumdar up for sale in the Fantasy Celebrity League. Snap him up. Leke jaiye. Oh, full toss. Bach gaye. Cover sweeper sirf ek run dega lekin khelna kahin chahte the. Aur gend gayi kahin.
हल्की सी मूवमेंट थी हवा में. ओके त्रिशा, व्हाट्स गोइंग ऑन इन योर माइंड, पेनी फॉर योर थॉट्स एंड सो टू भावना. कुछ निराश जानती हैं कि एक राजीव पिल्ले के ओवर ने काफ़ी मुश्किल कर दिया केरला स्ट्राइकर्स को डिफेंड करना. 22 रन गए, विक्रांत की बेहतरीन बल्लेबाजी अमोल. क्या शुरुआत थी, वो एक ओवर ने काफ़ी रन बटोर लिए, चौके छक्के लगा लिए थे और ऐसा लग रहा था कि मैच कंप्लीटली उनके तरफ जा रही है. उसमें एक विकेट लपका दिया. हाँ विकेट तो गया लेकिन विशाल ने कुछ खास किया नहीं था मैदान में तब तक. शायद 7 गेंदों में सिर्फ एक रन, तो एक तरह से अच्छा है कि उनकी जो मिजरी है वो खत्म हुई. चेन्नई रैनोस को ज़्यादा चिंता नहीं करना चाहिए, दे आर फेवरेट्स एज फार एज आई एम कंसर्न. चिंता केरला स्ट्राइकर्स को करना चाहिए. Nice, full of length. मारना बड़ा मुश्किल. ओ मिस फील्ड, जिसकी वजह से एक सिर्फ सिंगल मिला, बैकअप था लॉन्ग ऑफ. केरला स्ट्राइकर्स को ये सोचना चाहिए कि एक विकेट मिल जाए यहाँ पर विक्रांत का तो वो मैच में वापस आ सकते हैं. डेफिनेटली उन्होंने एक विशाल स्कोर खड़ा कर दिया है 150 रन का और आसान नहीं होता 150 रन चेस करना. जी हाँ, विशाल उसके बाद विष्णु भी, दोनों को लेना पड़ेगा और उसके बाद ही जाके थोड़ी सी सांस मिलेगी केरला स्ट्राइकर्स को. पर अगर एक विकेट भी ले ले यहाँ पर और ये साझेदारी तोड़ दे तो दूसरे के ऊपर प्रेशर आ सकता है. अगर विक्रांत की विकेट लो तो विष्णु पर प्रेशर आ सकता है और वाइस वर्सा. सी ऑल वीव्स, वाइस वर्सा, विष्णु विक्रांत विशाल. 4 रन फिलहाल सिर्फ सिंगल्स में लिए इस मणिकुट्टन के ओवर में. तीसरा ओवर समाप्त होने को एक ही गेंद बाकी, 13 रन फिलहाल दिए मणिकुट्टन ने. अच्छी गेंदबाजी हवा में, ओह कवर फील्डर के पीछे से गई गेंद, ऊपर से गई गेंद, लेकिन हवा में जरूर थी और एक मणिकुट्टन का अच्छा ओवर समाप्त हुआ. 5 ओवर समाप्त, चेन्नई रैनोस एक विकेट पर 37. गोवानी को फेक CCL सीजन 4 पावर्ड बाय पार्ले 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक. आफ्टर 5 ओवर्स, 5 ओवर के बाद केरला स्ट्राइकर्स थे 26 पर 1 और चेन्नई राइनोस 37 पर 1 है. खास डिफरेंस है नहीं और 114 रन अभी भी चाहिए चेन्नई राइनोस को इस विशाल स्कोर को जीतने के लिए. 11 रन आगे फिलहाल, लेकिन लगता है कि मणिकुट्टन को कुछ चोट लगी, हमने देखा नहीं, लेकिन ये बहुत ही और दुखदाई बात है केरला स्ट्राइकर्स के लिए और मैं यही आशा है कि जल्दी से ठीक हो जाएं, वापस आएं. 3 ओवर कर चुके हैं लेकिन आप जानते हैं कि CCL का इस साल खास मैसेज है एंटी स्मोकिंग का, ये भी सुनिए. CCL इज फुल ऑफ एंटरटेनमेंट बट अपार्ट फ्रॉम दैट दिस ईयर CCL हैज जॉइन हैंड्स विद गोवा निकोफिक्स to spread anti-smoking campaign. I'm really happy we're doing something good. So I personally don't smoke and I would request all the viewers to quit smoking. It's really, really injurious to health. Don't think of just about you, even about your family. So please quit smoking and have a healthy life. Thank you, Vishnu. Amol, suna na, ab band kar do. Smoking is always injurious to health. You can... It's a good message by all these celebrities. Suresh Nair ne pehle over mein ek wicket liya. Le, Vicky. Achhi gendbazi. Tezi se run liya. Agar non-striker ek start le to 100 mein se 99 baar apne lakshya par pahunch hi jate hain. Ek achhi gendbazi kar rahe hain yahan par. Halanki lagta hai ki off spin hai
पर कहीं कहीं बार वो दूसरी फेंक देते हैं जो राइट हैंडर को बाहर जाता है बॉल. वॉच ऑल द एक्शन ऑन youtube.com/ccl. जैसे हमने कहा कि टेलीविजन पे नहीं, रेडियो पे नहीं तो यूट्यूब पे देख लीजिए, ट्विटर पे फॉलो कर लीजिए. अच्छी गेंद, एक बार फिर हल्की सी बाहर गई और विक्रांत पहले चूक गए थे पिछले ओवर में, इसलिए थोड़ा ध्यान से देखा और खेला. और उनकी लेंथ अच्छी है, ये बॉल जब करते हैं वो बाहर जाने वाली बॉल, उनकी लेंथ अच्छी होती है, मारने वाली लेंथ नहीं है. ले, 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 ले। बाउंस पर आई नहीं, और मुझे लगता है कि स्लो बॉलर के अगेंस्ट ये जो बैकवर्ड पॉइंट की पोजीशन है थोड़ी सी 5-7 गज अंदर होनी चाहिए, क्योंकि नहीं तो बड़े आसानी से सिंगल लिया जा सकता है. कप्तान वापस डगआउट में, आज बल्ले से निराशाजनक प्रदर्शन, सिर्फ एक रन बनाया 7 गेंदों में. उठा दिया है डीप स्क्वायर लेग की तरफ, वन बाउंस, 4 रन, एक और 4. इस बार बॉलर चुके, थोड़ा शॉर्ट गेंद थी और उसको घुमा दिया है स्क्वायर लेग की तरफ. जी हाँ, बहुत ही छोटी थी, अब टप्पा बहुत पहले खाया और कुछ नीची रही, लेकिन विष्णु का इतना बढ़िया उस वक्त पोजीशन हो गया था, बिल्कुल गेंद के पीछे साध कर स्क्वायर लेग पर चौका. बाल बाल बच गए 6 ओवर की समाप्ति पर 43 पे 1. Chennai Rhinos, Vishal himself, who 6-6 first balls. What was going on? It was. I think we are defending a very tough score. I won't say tough. We were planning to curtail them to 130. It's okay. It all happens in T20. They got the extra 20 runs in the last. You're happy with your performance? Yeah. Good. Good. So far, so good. So, what do you tell your teammates in the dressing room or when you're coming out over here? What do you tell them? Try to catch most of the catches. That makes the difference in T20. Yeah, that's pretty short and sweet. And anything that you guys giggle about or laugh about? And I see this bright yellow uniform. Are you wearing this to like blind the opposition? No, someone designed this. It is pretty bright, but I think it's better off compared to what we wore in Mumbai. You see the team. The team is always they're always in splits. They keep laughing. They keep. They try to keep the pressure under bay, so it's good. But what's more nerve-wracking? I mean, being over here on the cricket ground or like waiting for a movie to release on a Friday? I wish I could see matches back home on TV rather than playing here. Every match, especially the Karnataka match, was a killer. In fact, it's really nice. Like, we never get an opportunity to play on grounds like this, so it's nice, yeah. Well, absolutely, but I mean, right now, you just don't know which way it's going to go. I know you want your team to win, but do you think Kerala has a chance? As of now, no. The boys are pretty good. Vikrant and Vishnu always do the job. They're on the job right now. I think it should be a comfortable win for Chennai Rhinos. Okay, well, that's very, very actually good positive thinking, good affirmations. All the best to you and your very brightly coloured team. Thank you. That was the man himself, Vishal, who's played pretty well and unfortunately is out at the moment. Thank you, Karishma, and of course Vishal, for spending time with us. Cut. Gopan ki pehli gend. Chaliye, loosener maan ke maaf kiya. Short, wide, sat up well. Behtareen square cut. Vishal ka. पार्ले जी एंड से विवेक गोपन, अच्छे सधे हुए खिलाड़ी हैं,
केरला स्ट्राइकर्स के काफी जाने माने एक्टर और खिलाड़ी खास तौर से। अच्छी गेंद बट फिर भी एक रन लगा दिया है इधर चेन्नई राइनोज ने। हालांकि विष्णु ने भी 9 गेंदों में 9 रन बना लिए हैं, अच्छे बल्लेबाज हैं, लेकिन मुझे लगता है कि किसी तरह से केरला स्ट्राइकर्स को ऐसा प्लान बनाना चाहिए कि अगर विष्णु स्ट्राइक पर हैं तो सभी जो स्ट्राइक सर्कल में हैं खिलाड़ी वो थोड़ा अंदर आए, उन्हें सिंगल ना दिया जाए क्योंकि विक्रांत तो बहुत ही डेंजरस बल्लेबाज है। फिर से थोड़ी हल्की की गोपन ने, मुझे लगता है लेफ्ट आर्म स्पिनर काफी क्रूशियल रोल पे प्ले करते हैं हमेशा एक एक 2020 मैच में। ट्विटर क्वेश्चन एंड आंसर, मंत्रमुग्ध वांट्स टू नो योर ड्रीम लाइन अप फॉर अ वुमेन्स सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग, डू गिव अस आंसर्स। नाइसली टॉस्ड अप बाय गोपन, ये बहुत कम देखने को मिलता है, थोड़ा सा ललचाया उन्होंने विष्णु को, हवा दी थोड़ी सी, एयर दिया गेंद को ऑफ स्टंप के बाहर, अगर बाहर निकलते विष्णु तो स्टंप होने का चांस था या स्कायर खेलने का। ओह वेरी वेल बॉल्ड, व्हाट अ गुड बॉल टू फिनिश, लेकिन हल्के से बल्ले पे लगी इसलिए लेग बिफोर का कोई सवाल नहीं। 7 ओवर समाप्त, 1/50 चेन्नई राइनोज। Goanico Fix CCL Season 4 powered by Parley 2020 Cookies and Panasonic. And at the moment, Kerala Strikers Mani Kutten bowled 3 overs for 14 runs. Nair 2 over 7 run diye aur sabse safal gendbaz rahe hain abhi tak. Mani Kutten jinhone open ki thi bowling, unko choti log hai aur andar gaye. Aasha hai wo theek honge aur wapas aa jayenge. Mantramugdh जानना चाहते हैं कि आपकी वुमेन सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग की ड्रीम टीम क्या है भाई, बनाइए बताइए हमें और आजमाइए कि मंत्रमुग्ध की भी वही लाइनअप है या किसी और की, यहाँ कुछ लाइनअप में फर्क है। अमोल मजुमदार ने काफी मेहनत की, अपना कम से कम 8-9 तो सेलेक्ट कर लिया उन्होंने ड्रीम लाइनअप, बट आई हैव अ मैसेज फॉर अमोल, ड्रीम ऑन। लुक हू इज टॉकिंग, हाँ जी बेस्ट आंसर आया, वुमेन सीसीएल इज ग्रेट। It would be fun to watch Priyanka and Pariniti to open the batting. Aha, cousins, why not? Deepika to ball, taking advantage of height to bowl. Okay, so theek hai bhai, advantage of height le lo Deepika. Sabhi ke upar hai, sabhi se tall hai, sabhi se aage hai, sabhi se upar hai. Number one pe hai. So Deepika, aap bowling kijiye. Pariniti aur Priyanka, ballebazi kijiye. Aur wo to 3 ho gaye, lekin alag alag team mein. Oh, well bowled. बाल बाल बचे विक्रांत, उसका एक वही क्वेश्चन का सेकंड बेस्ट आंसर, फैक्टर इज प्लेइंग इन सीसीएल 4 देन आई सपोर्ट शिल्पा शेट्टी एज द कैप्टन, तो कैप्टन होगी शिल्पा शेट्टी, ओपनर होगी परिणीति और प्रियंका चोपड़ा और दीपिका पादुकोण बॉलिंग करेगी। अगर शिल्पा शेट्टी कैप्टन होगी तो फिर टीम ओनर कौन होगा? राज कुंद्रा। Well done. Wow, answer number 3. Okay, भाई कोई त्रिशा का भी नाम लीजिए, परिणीति और बाकी सब ठीक है, लेकिन त्रिशा को किसी न किसी टीम में जल्दी होना बहुत जरूरी है। क्या सपोर्टर हैं चेन्नई रैनोस के लिए, ब्रांड एम्बेसडर, हर मैच में, हर जगह, हर वीकेंड आना जाना इधर से उधर, फिलहाल थोड़ा सा चुपचाप। हाँ जी, ये मैच अच्छे बैलेंस में, 99 रन अभी स्टिल चाहिए और 76 गेंदों में, तो ये मैच काफी बैलेंस में है चारों। हाँ जी, लेकिन यही है कि किसी तरह से अगर एक और विकेट ले लें खासतौर से विक्रांत का,
तो बहुत फर्क पड़ सकता है. फॉलो अस ऑन ट्विटर एज़ वेल एट CCL. और फिलहाल संतोष स्लीवा की बढ़िया गेंदबाजी, उठा के मारा है जैसे मैंने बोला कमेंटेटर्स कर्स, और 6 रन. बेहतरीन शॉट, बॉलर के पीछे एकदम सेफ शॉट होती है और वो ही खेला विक्रांत ने. टॉस्ड अप डिलीवरी एंड ये देखिए साइड स्क्रीन की तरफ जाते हुए. लवली बैट स्पीड, थोड़ी सी जगह बनाई विक्रांत ने, और हालांकि गेंद इतनी बुरी नहीं थी लेकिन ज्यादा ही टॉस्ड अप. ले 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 ले. और एक और रन तेजी से विक्रांत ने लिया. बहुत ही अच्छे बल्लेबाज हैं, सोच समझ के खेलते हैं. This is good cricket, very good cricket. A six followed by a single. विशाल चन्नारायणन के कप्तान, कुछ खास चिंता करने की जरूरत नहीं है जिस तरह से विक्रांत खेल रहे हैं. और विष्णु भी बड़ी आसानी से जीत की तरफ अग्रसर होते हुए सिर्फ 151 रन. आठवें ओवर की आखिरी गेंद, लेग बिफोर की अपील की या नहीं की, लेकिन आठवें ओवर की समाप्ति एक विकेट पर 59 रन चन्नारायणन. गोवा निकोफिक CCL पावर्ड बाय पालेट 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक. ये आपके सामने कंपैरिजन है केरला स्ट्राइकर्स का रेड वर्म था और चेन्नई राइनोज का वाइट है. और देखिए थर्ड ओवर में वो काफ़ी ऊंचाई तक गया था. ये फिलहाल काफ़ी आगे हैं मेरे हिसाब से चेन्नई राइनोज. उन्होंने मालूम है कि ठीक क्या करना है. मैंने एक बार फिर पहले भी कहा था कि अगर ये जो बिहाइंड स्क्वायर ऑफ साइड पर फील्डर हैं ये स्लो बॉलिंग पर जरूर थोड़े इनको आगे आना चाहिए क्योंकि बस छूते ही एक रन बनता है. YouTube पर भी आप सारा एक्शन देख सकते हैं youtube.com/CCL. टेलीविजन पर देखिए, YouTube पर देखिए, या Facebook पर या रेडियो पर. इंडिया नंबर वन रेडियो स्टेशन हमारे पार्टनर है 92.7 बिग FM. सुनो सुनाओ लाइफ बनाओ. और एक और मिस फील्ड. Can't afford to have misfields now. Kerala strikers. अगर उनको ये मैच बनानी है तो फील्डिंग जी जान लगा कर करनी पड़ेगी. और आप कह रहे थे कि सिंगल बचाने के लिए आगे आना चाहिए 30 यार्ड सर्कल में. डेफिनेटली आगे आकर वो सिंगल बचानी ही चाहिए. अगेन बड़े ध्यान से खेला विक्रांत ने, और खास तौर से जब विष्णु क्रीज पर रहे तब तो देना ही नहीं चाहिए. और विक्रांत की उसी शॉट के साथ 50 रन. हमारे साथ बलविंदर सिंह संधू भी मौजूद हैं, वर्ल्ड कप हीरो. उन्होंने पीछे से याद दिलाया हमें, हम पता नहीं कहां खो गए थे अमोल. लेकिन क्या बेहतरीन अर्थचर्था, कितना जल्दी कितना तेज. टोटल स्कोर 62 और उनके 50 और सिर्फ 30 गेंदों में. ओ, बहुत अच्छी गेंद. बहुत कम बार दिखाई देता है चारू आजकल के ज़माने में जो बॉलर लेफ्ट आर्म स्पिनर टॉस कर रहे हैं और थोड़ा सी गेंद को स्पिन दिला रहे हैं, और खास करके ये फॉर्मेट में 2020 के फॉर्मेट. बिल्कुल निडर होके गेंदबाजी गोपन की. संतोष स्लीवा ने भी अच्छी गेंदबाजी की. दूसरा ओवर गोपन का. यहाँ पर बल्लेबाजों को बड़ी ध्यान देकर खेलना पड़ेगा क्योंकि दोनों लेफ्ट आर्म स्पिनर अच्छी डाल रहे हैं. और निडर होकर इसलिए भी खेल सकते हैं कि दोनों दाहिने हाथ के बल्लेबाज हैं, यानी कि बॉल उनसे टपका कर दूर जाएगी आमतौर से. आखिरी गेंद दूसरे ओवर की. ओ, छोटी अच्छी फील्डिंग, लेकिन एक रन तो बड़ी आसानी से मिलना ही था. और इस ओवर में 4 रन दिए. 9 ओवर की समाप्ति एक विकेट पर
63 रन। चेन्नई राइनोज जो 150 रन के लक्ष्य की पीछा करते हुए विक्रांत नॉट आउट ऑन पन्ना 50 पे और ये स्वीप मार दी, बढ़िया शॉट और उतनी बेहतरीन फील्डिंग डीप स्क्वायर लेग की तरफ। नजदीकी मामला हो सकता है, अच्छा काम किया विकेट कीपर ने, बॉल लेकर सीधा विकेट स्टंप्स पर लगाई लेकिन लगता है कि अंपायर ऊपर थर्ड अंपायर की तरफ नहीं जाएंगे। बहुत ही अच्छी फील्डिंग, बेहतरीन फील्डिंग डीप स्क्वायर लेग, बॉल एक अच्छी पेस पे आ रही थी इनके पास और संतोष श्रीवा की इतनी अच्छी गेंद नहीं लेग स्टंप के बाहर थी, उतनी खराब गेंद ऑफ स्टंप के बाहर और एक बार फिर अच्छी फील्डिंग, बड़ा करारा शॉट था और बहुत ही बढ़िया थ्रो। एक खास बोलिंग नहीं मैं कहूंगा, पहली गेंद लेग स्टंप के बाहर, दूसरी गेंद ऑफ स्टंप के बाहर, थोड़ी शॉट जी। वैसे बड़े सधे हुए गेंदबाज हैं संतोष स्लीबा लेकिन आज पहला ओवर भी इतना बुरा नहीं था, एक लंबा छक्का जरूर मारा। ओ फुल टॉस नहीं, वेरी वेल पैडल, शायद सिर्फ एक रन के लिए दूसरा लेना चाहते हैं, थ्रो इतनी ठीक नहीं, ऐसा लगता था कि फुल टॉस जाएगी लेकिन इतना स्लो था गेंद की पहली टिपक आ गई। मैच ऐसे मोड़ पर है कि कहीं भी जा सकता है, अगर दो विकेट चुका दिए केरला स्ट्राइकर्स ने तो उनका पर्दा भारी हो सकता है और अगर चेन्नई राइनोज एक अच्छी बड़ी ओवर मिले तो मैच डेफिनेटली उनके पास जा सकता है। इम्पोर्टेंट फेज मैच में शायद बल्ला पहले लगा लेकिन अच्छी गेंद थी इस बार संतोष श्रीबा की और रेफरल, सिर्फ एक ही वजह हो सकती है कि पैड पर पहले लग के बैट पे लगी हो और अगर वो स्थिति है तो फिर नजदीकी मामला हो सकता है। नो बॉल तो सवाल ही नहीं, बहुत पीछे से करते हैं संतोष लीबा, इट्स अ वेरिएशन फ्रॉम संतोष। इज देयर अ पैड फर्स्ट, हाँ जी यही देखना है कि अगर पैड के पहले लगी तो ये जरूर बहुत ही निकटतम मामला और शायद आउट भी दिया जा सकता है, लेकिन पहले बैट के लगी कि पैड के लगी यहां से तो देखना मुश्किल हो जाएगा, हमें एक दूसरा एंगल से देखना पड़ेगा, सिर्फ सामने से ही मालूम पड़ सकता है बड़े धीरे से कि पैड के पहले लगी। देखिए ये जो मैट है इसकी वजह से थोड़ा सा मालूम नहीं पड़ रहा, बॉल तो स्टंप पर जा रही है चारू, बट बेशक कहीं पल्ला पहले लगा है या पैड को पहले लगी है, मामला वो ही है। अगर मैट ना हो तब शायद मालूम पैड के पहले लगी या नहीं, एक बार फिर देखना पड़ेगा स्लो मोशन में, यही एंगल है। मैट से तो ऐसा लगता है कि गेंद विकेट पर लगेगी लेकिन पैड के पहले लगी या बैट के, एक बार फिर देखते हैं। ये देखिए बड़ा नजदीकी मामला और शायद पैड से उछलकर बॉल बैट के लगी या दोनों के एक साथ,
Golden rule, Charu, golden rule. Benefit of doubt to the batsman. Benefit of the doubt always goes to the batsman. लेकिन गेंदबाज को जरूर ऐसा लगा कि शायद बैट के पहले लगी शायद एक साथ लगे। अच्छी गेंद थी, गेंद अच्छी और काफी मुश्किल है देना, कंक्लूसिव नहीं है। हाँ जी, अंपायर का जो ओरिजिनल डिसीजन था वही रहा, बहुत ही नजदीकी मामला था। और संतोष स्लीबा ने जो रेफरल लिया वो बुरा नहीं था, क्योंकि इस स्टेज पर अगर विक्रांत आउट हो जाते तो मैच बदल सकता था। काफी इंपॉर्टेंट स्टेज ये हम कहते आ रहे हैं, और स्लीबा ने वो सोच लिया कि अगर ये आउट हो जाए अभी तो मैच का पहलू बदल सकता है। You can like us on facebook.com/CCL. Please like करिए। एक और बेहतरीन गेंद, काफी हवा दी, come on, pick it up, throw it in. जो चेन्नई राइनोस की फील्डिंग है उसकी तुलना अगर की जाए केरला स्ट्राइकर से तो जरूर कुछ यहां कमी दिखती है ग्रीन ब्रिगेड में। आखिरी गेंद पर भी एक रन देना चाहिए, इस ओवर में 7 रन दिए संतोष स्लीबा ने, 10 ओवर समाप्त, आधे रास्ते पर यह पारी, 1 विकेट पर 70। आप देख रहे हैं गोवा निकोपिक सीसीएल सीजन 4 पावर्ड बाय पार्ले 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक। ये देखिए विक्रांत का अर्धशतक, बेहतरीन शॉट्स, और एक राजीव पिल्ले के ओवर में उन्होंने 22 रन लिए, चौकों छक्कों की बौछार। और संतोष स्लीबा पे एक अमोल मजुमदार एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, और उनकी जगह एक बार फिर चेन्नई राइनोस के कप्तान, नहीं मेरे दोस्त विशाल। हेलो सर, इट्स गुड टू बी बैक सिटिंग नेक्स्ट टू द एक्सपर्ट हियर। वेरी काइंड ऑफ यू सर। पार्ले जी से बिनीश कोडियरी आज लेग स्टंप के बाहर, लेकिन भाग्यशाली रहे कि शॉर्ट पाइन के सीधे हाथ में गई। आज बिनीश कोडियरी बिना कुछ रन बनाए आउट हो गए, तो लगता है कि गेंद से थोड़ा कवर करना चाहेंगे। हवा में गेंद और 4 रन, सब जगह तो हो नहीं सकते फील्डर, एक्स्ट्रा कवर पर अगर उठा के मारे आदमी तो 99% ऑफ द टाइम वहां फील्डर नहीं होता विशाल, लेकिन उस शॉट के लिए हिम्मत चाहिए। नो गट्स नो ग्लोरी। विष्णु पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं, उनके साथ जो उनके पार्टनर हैं वो बहुत ही बढ़िया खेल रहे हैं राइट नाउ। टेंशन की कोई बात नहीं है, बहुत ही अच्छी तरह से जा रहे हैं खेल। But if you're on any form of social media like Facebook, Twitter, YouTube, आप CCL को देख सकते हैं, follow कर सकते हैं। हाँ जी, social media पर उसको तो like कीजिए, जो भी किया बेहतरीन fielding, बहुत बढ़िया pull था, लेकिन रोकने में कामयाब, gear पढ़ के। अगर आप CCL के matches के लिए tickets जीतना चाहते हैं या कुछ और prize, तो MTS users को हम आग्रह करते हैं कि आप 5-2-0-2-0 पर dial करें। बहुत कॉन्सेंट्रेशन है आप देख सकते हैं यहाँ पर, एंड ब्यूटीफुल, यू नो इनकी जो टेक्निक है, रियली लुक्स लाइक प्रोफेशनल प्लेयर्स। आई एम जस्ट बिल्कुल भावुक हो गया उनको देखकर, बहुत ही ब्रिलियंटली जो करते हैं बैक फुट में, सच गुड लुकिंग शॉट्स। चार विक्रांत की जितनी प्रशंसा की जाए कम, और देख सकते हैं आपकी दोनों ही तरफ रन विक्रांत के।
राजीव पिल्ले की हमेशा चोट ही लग जाती है पैर पर, थोड़े से ज़्यादा भारी हो गए, क्योंकि जो जिस तरह से उन्होंने अपना बदन बनाया है वो फिल्मों के लिए शायद ठीक भी हो, लेकिन क्रिकेट या किसी मूवमेंट के जो खेलों में मुश्किल ही हो जाता है, फुर्ती कम हो जाती है। नो दैट्स अ वेरी गुड पॉइंट। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि एक डिफरेंट काइंड ऑफ फिजिकलिटी होती है प्रोफेशनल क्रिकेटर्स की, एथलीट्स की, एंड ऑफ कोर्स फिल्म्स के लिए आपको थोड़ा लीन या बफ्ड अप लुक, मस्कुलर लुक, कभी कभी अकॉर्डिंग टू द रोल आपको अपने। विल गेट बैक टू दैट यार। 11 ओवर समाप्त, 1/77। Welcome back to Goa Nicoflix, CCL powered by Parlay 2020 Cookies and Panasonic. बिल्कुल जी, लेकिन हरी शर्ट के लिए भी इतनी अभी टेंशन की बात नहीं, थोड़ी मतलब क्लोज मैच हो रहा है, मतलब अगर विकेट लिया तो क्लोज हो सकता है, वो अगर LBW हो जाते हैं तो दैट वुड हैव बीन अ टर्निंग पॉइंट, राइट सर? बिल्कुल यार, बिल्कुल बदल जाता मैच, लेकिन नहीं हुआ ना। तो अब शफीक रहमान ने पिछले गेम में बहुत बढ़िया गेंदबाजी की थी, 2-3 ओवर आखिरी में उन्होंने बॉल किया था और बहुत अच्छे ओवर किए थे, काफी गति है उनकी गेंदबाजी में। छोटी मुंह बड़ी बात, लेकिन अगर आप कंपेयर करें एक नैगिंग ऑफसाइड जो लाइन मगरा ऑस्ट्रेलियन बोला करते थे, एनीवेयर इन दिस, ब्यूटीफुल शॉट भाई, इतनी बुरी गेंद नहीं थी, बहुत ही बढ़िया शॉट था, विष्णु ने खेला, लेट खेला, और जो उनका कांटेक्ट था बैट पर बहुत बढ़िया लगा, ये देखिए फैबुलस, चॉप्ड डाउन, अब वहां से रिएक्शन लेट हुआ थर्ड मैन पर, रोक सकते थे, लेकिन ज्यादा हमको ग्रीडी भी नहीं होना चाहिए, लालची भी नहीं होना चाहिए, he could believe कि इतनी तेज गति से बॉल उनके पास आएंगे, तो हाथी चुप गए। कहने वाला था कि अपने रहमान आए गेंदबाजी करने के लिए, लेकिन कभी कभी क्या होता है कि जो स्लो बॉलर्स थे उन्होंने ज्यादा रन नहीं दिए, उनके ऊपर जोर से मारने की जरूरत पड़ती है, लेकिन यहाँ रहमान की जो गेंदबाजी है, अपने पेस को अगर यूटिलाइज करें बल्लेबाज उनके पेस को, तो रन बनाना एक तरह से आसानी हो जाता है। बिल्कुल सर, जैसे कि अभी उन्होंने किया है, जस्ट टच्ड इट एंड एज्ड इट डाउन पर्पसली टू थर्ड मैन। हाँ जी, तो पहले इनिंग्स के बाद में क्या स्कोर होना चाहिए था, 151 और 200 के बीच में 65% ने लोगों ने कहा, और बस एक ही रन से अब मार खा गए, जो 18% ने कहा 100 से 150, और केरला स्ट्राइकर्स ने भी कहा अच्छा सिर्फ 18%, हम भी दिखाते हैं, सिर्फ 150 पे निकल गए। 151, बट 150 ऑल्सो वॉज अ लवली स्कोर दैट दे हैव मैनेज्ड, बेनी। ट्रू, बहुत बढ़िया पारी खेली बेनी ने, और एक वक्त ऐसा लगता था 120 भी नहीं बन सकते थे केरला स्ट्राइकर्स के लिए, तो 150 151 का लक्ष्य वो तो अच्छा है, लेकिन जिस तरह से विशाल और विष्णु खेल रहे हैं, मुझे लगता है कि कम से कम 30 रन कम है। देखिए सर, नेम सेक है तो ऑब्वियसली कुछ तो फायदा होगा। तो चलो, मेरी गलती थी, विक्रांत और विष्णु जिस तरह खेल रहे हैं, विशाल तो बेचारा वापस आगे पब्लिक में। त्रिशा के बारे में हमें कुछ बताइए जी, अब कहाँ से शुरू करूँ और कहाँ खत्म करूँ? सर, स्टार्ट एट 5 feet 8 inches एंड देन गो साउथ। No, she's been around for a very long time. और जहाँ तक मुझे मालूम है कि शायद गल्फ में काफ़ी सालों तक वो रहीं और वहाँ से आई तमिलनाडु, कुछ खास फिल्मों में शौक था नहीं था, लेकिन रोल वोल मिल गया, आगे बढ़ गई और बहुत ही लोकप्रिय स्टार है तमिलनाडु में। एक चीज़ जो आपने गलत की कही है, विच आई एम गोइंग टू करेक्ट यू इमीडिएटली, इज फिल्मों में शौक था नहीं, बहुत बहुत पुरानी एक्ट्रेस ऐसे कुछ कहा था, काफ़ी सालों से एक्टिंग कर रही है। नहीं कर रही, नहीं जरूर कर रही है, लेकिन एक्ट्रेस के बारे में ऐसा नहीं बोलना चाहिए हमेशा। वो तो बड़ी यंग है, 19 साल की है। जी जी, ऑफ कोर्स शी लुक्स 16 एक्चुअली। तो मैं माफी चाहता हूं, मतलब जल्दी, बहुत जल्दी शुरू कर दिया होगा। यस, नॉट अ बैड बॉल, क्या बढ़िया शॉट मारा है गैप में, बहुत ही आसान चौका और बड़ा दिलेर शॉट मारा आगे बढ़ के फास्ट बॉलर के विरुद्ध। फैबुलस,
absolute professional. Look at that footwork, sir. Isn't that absolutely fantastic? Without doubt, yaar. Itna aasan nahi hai. Achhi gend thi. Lekin line mein aaye. Through khela. Thoda sa cross khela. Lekin achha shot. Aur Vikrant 58 par pahunch gaye sirf 38 gendon mein. And the yellow brigade is on top. Vishal is as calm as a cucumber. इतना बुरा ओवर भी नहीं था लेकिन 9 रन ओवर में रहमान ने दिए. त्रिशा खुश हुई. अब केरला स्ट्राइकर्स के लिए कैसे उसको इंस्पिरेशन मिले. 12 ओवर समाप्त 1/86. Welcome back to Goa Nagoflix CCL, powered by Parlay 2020 Cookies and Panasonic. Vishnu. Yes, Vishnu Indori, the boss of CCL, the managing director, and of course Niranjan, our good friend to his right. बहुत मेहनती लड़का है भाई निरंजन भी. हाँ जी. And so calm and collected, huh? It's oh, bad ball. बच गए. 4 रन के लिए जानी चाहिए थी. लेकिन आई थिंक आपका जो स्ट्रैटेजी है शायद किसी ने सुन लिया है, क्योंकि दे आर गेटिंग द स्लोअर बॉलर्स, कटिंग द पेस ऑफ. ये अच्छी टैक्टिक है क्योंकि देन द बैट्समैन एक्चुअली हैव टू डू 99% ऑफ द वर्क. बिल्कुल सही. youtube.com/ccl youtube पर भी एक्शन देख सकते हैं. बिनीश कोडियरी का दूसरा ओवर. पहली बॉल ठीक नहीं थी. बेहतरीन दूसरी बॉल. थोड़ी सी और गति और अच्छा डायरेक्शन. विक्रांत भी ऑलमोस्ट चूक गए थे. Well, Vikrant is the man to look out for right now. No, very well played. Defensive shot on the back foot. But right in the center of the bat again. If inke jo form hai, I mean, it comes across beautifully. Jaise Kapil Dev kaha karte the ki ball mujhe bilkul tarbooz ki tarah dikhai de rahi hai. Ek aur kharab gend leg stump ke bahar jati hui aur Vikrant ek baar phir chauke ka mauka chook gaye. Could be it's a little tougher to score off him than it is off the pass pace bowlers. Without question, apna khud kadam istemal karna padta hai. Oh, bahut hi neeche rahi. Kitne bhagyashali rahe Vishnu. Bilkul piche aa gaye the aur tab bhi ball ko unhone bhapa dekha aur ek run ke liye pull kiya. Lekin presence of mind and a good shot, you know, corrected in the last minute. Hardly about 1 foot from the ground. हाँ जी, लेकिन यही था कि काफी पहले टप्पा खा लिया था बॉल ने, इसलिए उनको समय मिल गया देखने के लिए. Fuller length, not a bad ball at all, and not a bad over by Vinish Kodiyeri. सिर्फ 4 रन दिए उन्होंने. 13 ओवर समाप्त 1 विकेट पर 90 चेन्नई राइनोज. Nicofix CCL Season 4 powered by Parlay 2020 Cookies and Panasonic. आप देख सकते हैं कि अब भी चेन्नई राइनोज की जो लकीर है केरला स्ट्राइकर्स के ऊपर है. लेकिन जैसे कि आपने ग्राफ में देखा, वहां पर केरला रियली स्ट्रक गोल्ड यहां से लेकर 20th ओवर तक थैंक्स टू बेनी. हाँ जी, लेकिन इन्होंने तो वैसे ही सोने की खान खोल रखी दोनों ने, विक्रांत ने और विष्णु ने.
तो वहां तो उनको देर में दिखी थी, मिली थी, यहां तो इनके तो दुकान ही है। बिल्कुल, और उनके विकेट्स भी गिरे थे यहां पर आज, जैसे कि आपने कहा था, बिल्कुल एक ही विकेट गिरा है, एंड दैट्स गोना पे डिविडेंड्स एट द एंड ऑफ द डे। हाँ जी, तो हमारा जो इस साल का मोटो है सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग का, आप सुन चुके होंगे, एक बार फिर सुनिए। Hi, this is Vikrant. I have a very important message. Please quit smoking. It is very injurious to health. Thank you for reminding us, Vikrant. And by the way, well played. क्या लगता है सर, विक्रांत किस स्कोर पर खुश होंगे आज? जी, विनिंग स्कोर पर। सच्ची में? देखो यार, 61 पर तो है ही, और अगर जीतना है तो 60 रन और बनाने, उनमें से 40 इनके गिन लीजिए आप, बिल्कुल 100 का मौका है। बिल्कुल कट टू कट चलेगा कि 90-95-100 के आसपास 100 बनाने की गुंजाइश है आज विक्रांत की। यू कैन फॉलो अस ऑन ट्विटर एट CCL। और पास आओ ना यार, अगर शॉर्ट थर्ड पे खड़े हो स्लो बॉलर के विरुद्ध तो कट इतना तेज नहीं रहेगा, लेकिन सिंगल नहीं देना चाहिए। लेकिन विशाल, बहुत मजा आया कोची में, खूब भीड़, खूब आवाज, ब्यूटीफुल, और कोई हिल रहा भी नहीं है, इवन दो दे नो दैट देयर टीम इज इन अ लिटिल बिट ऑफ अ टफ स्पॉट, लेकिन कोई हिल रहा नहीं, सब सपोर्ट कर रहे हैं। और जैसे कि आपने कहा था, थर्ड मैन को थोड़ा आगे आना चाहिए स्लो बॉलर के खिलाफ, लेकिन फिर भी वो सम स्ट्रैटेजी, मे बी दे ट्राइंग टू प्रिवेंट द लार्जर रन्स ऑफ डबल्स एंड फोर्स। हाँ जी, ये रहता, लेकिन दो खिलाड़ी हैं बिहाइंड स्क्वायर ऑन द ऑफ साइड, एक को थोड़ा ऊपर, अब आए हैं ऊपर, और एक को थोड़ा सा डीप, बस वही कर सकता है आदमी। अगर बहुत अच्छा शॉट खेला तो भाई ताली बजाओ और डाइव मारो। अप इन द एयर एंड टेकन। आवाज सुनिए कोची के स्टेडियम में, बहुत ही कीमती विकेट। त्रिशा थोड़ा सा मायूस, लेकिन केरला स्ट्राइकर्स के सपोर्टर्स बेहद खुश। आपने जैसे कहा था, बिल्कुल वैसे ही हुआ है, थोड़े से आगे आ गए थे दोनों फील्डर्स बोथ साइड्स पर, एंड दैट्स द रीजन ही कुड टेक दिस कैच सो कंफर्टेबली। वेल डन स्लीवर, इजी कैच फॉर हिम। विष्णु इज बैक इन द पवेलियन, 30 फ्रॉम 30, एंड अचना रायनोस दो विकेट पर 93। Anikoflex CCL powered by Parley 2020 cookies and Panasonic, sitting with a dashing Charu Sharma. Nice deep toss up once again. Oh yeah, come on Kerala Strikers, now's the time to be tight. Chennai Rhinos ne kitni badhiya fielding dikhai thi, ek baar phir ek run lene ka mauka. Oh, that's just a pity. Ek aur wicket aur पल्ला भारी हो सकता है। हाँ जी, वो तो सही है, लेकिन इनके पास मौका था, पृथ्वी जो नए बल्लेबाज आए हैं उनको क्रीज पर अटकाने का, लेकिन वो भी 74 रन बना चुके हैं, हाई स्कोर 46 नॉट आउट, लेकिन शुरू में कुछ भी हो सकता है। अब क्या है कि विक्रांत वापस स्ट्राइकिंग एंड पर हैं, उठा के मारा है शायद 6 रन के लिए, और 6 इजीली क्लियरिंग द बाउंड्री। 6, देखिए कितना नुकसान हुआ उस एक सिंगल का जो ज्यादा दिया गोपन ने, आराम से कलेक्ट करते, लेकिन कोई बात नहीं, 14 ओवर समाप्त, दो विकेट पर 101 चेन्नई रॉयल्स।
CCL. Go on, Nicoflix CCL, powered by Parlay 2020 Cookies and Panasonic. Vikrant, the man to watch out for. 70 in just 47 balls on Prithvi. No run so far. काफी भीड़ यहां कोची के मैदान में मैच का लुत्फ उठाते हुए स्वीप करना चाहा विष्णु ने टॉप एज वेरी इजी कैच फॉर संतोष स्लीवा एंड द स्टेडियम जस्ट इरप्टेड हां जी बहुत मतलब करीब एक डेढ़ घंटे से कुछ खुशी का मौका ही नहीं था सब लोग बस उसी विकेट के लिए रुक रहे थे लेकिन विष्णु का था तो इंपॉर्टेंट विकेट उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है विक्रांत का विकेट जब भी मौजूद है 70 पर खेल रहे हैं और ये जो उनके स्लो लेफ्ट आर्म स्पिनर्स हैं केरला के इन्होंने काफी कुछ अंकुश लगाया है लेकिन लक्ष्य सिर्फ 151 का था इतना मुश्किल नहीं और त्रिशा शायद मनी मन में जानती होंगी कि ये मैच चेन्नई रैनोज बड़ी आसानी से जीत सकते हैं लेकिन तनाव उनके चेहरे पर अभी तक ये एक्टिंग है कि एक्चुअल तनाव हो सकता है यार बढ़िया एक्टिंग है इसलिए मालूम नहीं पड़ता है आप बड़े फैन लेकिन नॉन स्ट्राइकर से अगर स्टार्ट लें तो बड़ा आसान और एक बार फिर विक्रांत आ गए स्ट्राइकिंग सर्कल पर अगर इस ओवर में उन्होंने एक दो छक्के मार दिए तो गेम यहीं खत्म हो जाएगा एक तरह से एब्सोल्युटली जितना भी हो सके उन्हें पृथ्वी को स्ट्राइक पर रखना चाहिए बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ द गेम कीप द फ्रेश स्ट्राइकर ऑन स्ट्राइक और जैसे कि विकेट मिले प्रेशर डालते रहिए हाँ जी तो इनके लिए जो सर्कल में फील्डर्स हैं इनको बिल्कुल पीछे चले जाना चाहिए आप कहीं भी लगाओ एक रन हम आपको देते हैं ताकि पृथ्वी वापस आए और पृथ्वी के लिए कम से कम 5-7-10 गज अंदर 30 गज के दायरे बिल्कुल सही कहा आपने एंड आई होप दे फॉलो दैट स्ट्रेटजी क्योंकि अगर वो करेंगे तो ये मैच काफी इंटरेस्टिंग हो सकता है एटलीस्ट स्ट्रेटजिकली स्लीबा स्टंप के बाहर और वो भी शॉर्ट ऑफ लेंथ ठीक है सिर्फ एक ही रन मिला प्रॉपर सॉल्वड देखते हैं कि सबको अंदर बुलाते हैं कि नहीं हाँ जी विक्रांत विल बी लिटिल डिसअपॉइंटेड क्योंकि बड़ी आसान सी गेंद थी अगर आप 5-2-0 पर डायल करें एमटीएस यूजर्स तो आपको सीसीएल के स्कोर बाकी ट्रिविया क्या हो रहा है कहाँ हो रहा है कौन है विशाल कहाँ बैठा हुआ है कहाँ गया है किसके साथ बातचीत कर रहा है किसको देख रहा है सब कुछ मालूम पड़ सकता है या आप चारू जी को अपने उनके फेवरेट एक्ट्रेस इस वक्त जो फील्ड में है उनका नाम गेस कीजिए और हमें जल्दी से SMS कीजिए और फेसबुक में हमें बताइए और अगर आप सही बताएं तो हम गुड बॉल एक बार फिर अपील पैड बैट की अपील और शायद लेंगे कि नहीं लेंगे रेफरल एक बार फिर ऐसा हो सकता है कि पैड पे लग के बैट पे लगी हो एक ही बाकी है आपके पास एक ही बाकी है राजीव कह रहा है लेना कि नहीं लेना अभी लो अभी अभी यस लिया है रेफरल और सही समय पर विशाल क्योंकि अगर यहां उनको डिसीजन मिल गया तो गेम बदल सकता है नॉट अ नो बॉल एट ऑल बहुत पीछे से बॉलिंग करते हैं ये संतोष लीबा की स्पेशलिटी है कभी कभी तो स्टंप के आसपास से करते हैं देखिए यहां से देखिए कि पहले कहां लगी बैट बैट फिर बैट बैट फिर बैट लुक्स प्रीटी प्लम टू मी सर हाँ जी लेकिन पृथ्वी है विक्रांत नहीं लेकिन ये देखिए देयर इज नो क्वेश्चन पहले बैक पैड पर लगी और फिर बल्ले पर लगी अपना पैड हटाने की कोशिश की पृथ्वी ने लेकिन वेरी लेट और मुझे लगता है कि अंपायर अगर चूक गए तो चूक गए हो वैसी कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि बड़ा निकटतम मामला रहता है लेकिन रीप्ले में ऐसा लगता है कि पहले पैड के लगी बाद में बैट की क्यों भाई विशाल भैया मिडिल एंड लेग व्हाट डू यू से सर आई से मिडिल एब्सोल्युटली हाँ लेकिन लगता है बड़ा सफाई से दिखता है कि पहले पैड के लगी और फिर बल्ले के क्योंकि पैड के पीछे था बल्ला तो अंपायर का क्या डिसीजन है देखना है शायद यमराज देखने को मिले बिग स्क्रीन पे अपना गदा घुमाएं और दिखाएं कि आउट निकलता है या नॉट आउट लेकिन मुझे लगता है कि पहले पैड के लगी विशाल मुझे भी वही लगता है सर और आई थिंक इट्स प्रीटी आउट देखते हैं डिसीजन क्या होता है चलिए अपने कंधों पर दोनों हाथ अक्रॉस करके डालिए और उंगली उठाइए एक दो तीन नहीं नहीं ये क्या हो रहा है भाई तो सिर हिल रहा है चक्कर क्या है वापस जाके विकेट पर स्टंप पर जाके मुड़ेंगे देयर यू गो थैंक यू वेरी मच गुड नाइट गुड बाय इज आउट इंटरेस्टिंग ट्विस्ट टू द गेम ये विकेट की बहुत जरूरत थी केरला को और अब थिंग्स शुड गेट अ लिटिल इंटरेस्टिंग दबाव अब पूरा का पूरा विक्रांत पर हाँ जी बहुत बढ़िया रेफरल था लेकिन गलत आदमी आउट हुआ पृथ्वी एक पर आउट हुए
तीन विकेट पर 103 चना रैनोज। Three balls left on the 14th over, 14.3, 15th over. 48 runs, 33 balls. Interesting field positioning also. They brought the fielders in. हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल fielders को अंदर लाना चाहिए, single नहीं देना चाहिए, शरण को pressure डालो. लेकिन अच्छे बल्लेबाज हैं भाई, मुंबई हीरोज के विरुद्ध 47 रन बनाए थे, नॉट आउट. तो कोई आम बल्लेबाज नहीं है शरण, लेकिन दबाव होगा इस वक्त. बिल्कुल जी, इंटरेस्टिंग मोड, बहुत ही इंटरेस्टिंग मोड इस गेम पर. तभी कहते हैं चेसिंग में बड़ा प्रेशर रहता है. शायद ऑफ स्टंप के थोड़ा सा बाहर जाती हुई, लेकिन एक बार फिर देखिए विकेट, पहले पैड और फिर बैट, पृथ्वी बैक टू द पवेलियन. लेकिन ऐसा नहीं कहना चाहिए अंपायर की गलती, क्योंकि मुश्किल हो जाता है मेक आउट करना. बिल्कुल, जब सब कुछ लाइव होता है, इतनी तेज होती है, और यहाँ पर क्राउड, इतनी आवाज है यहाँ पर, सच एन इलेक्ट्रिफाइंग एटमॉस्फेयर. थोड़ी सी एरर हो जाती है, एंड दैट्स व्हाई रेफरल बहुत ही बढ़िया चीज है, और हाँ, सही डिसीजन हम दे सकते हैं. हाँ जी, यही है कि खचाखच भीड़ आए तो अच्छा लगता है, एटमॉस्फेयर बहुत बढ़िया रहता है, लेकिन सुनने में थोड़ा मुश्किल हो सकती है. सो वेल डन स्लीबा, दो अच्छी गेंदें, खूब दबाव इस वक्त शरण पर. क्राउड इज वेरी एक्साइटेड, क्योंकि दैट्स अ लवली बॉल. Eventful over, 15 over समाप्त, 3 विकेट पर चेन्नई राइनोज 104. Goa Nicofix CCL 4 powered by Parley 2020 Cookies and Panasonic. मैं चारु शर्मा और विशाल थोड़ा सा विश्राम लेंगे, लेकिन गेम का बहुत ही रोमांचक मोड़, आखिरी 5 ओवर और उसका सीधा आंखों देखा हाल आप तक पहुंचाएंगे बलविंदर सिंह संधू और अमोल मजुमदार. बेहतरीन डिफ्लेक्ट किया थर्ड मैन की तरफ एक रन के लिए. शफीक रहमान पार्ले 2020 कुकी एंड से. ये मैच बिल्कुल रोमांचकारक की तरफ जा रहे हैं. फैंटेसी सेलिब्रिटी लीग, यू कैन प्ले एंड स्टार्ट योर ओन टीम ऑन www.facebook.com/ccl. बनाइए और खेलिए फेसबुक पे. और एक और प्लेयर चोटिल, लगता क्रैम्प आए हैं, चोट लगी है. मुड़ने गए और जब थ्रो करने गए तभी उनको पैर में चोट आ गई, इसलिए थोड़ी देर तकलीफ आ गई है. अब ये मैच एकदम नाजुक स्थिति में है. 46 रन चाहिए सिर्फ, बट ओके.
29 गेंदों में। YouTube पे आप एक्शन देख सकते हैं youtube.com/CCL पे लाइव एक्शन देख सकते हैं इस मैच का। एक अच्छा मैच का आनंद लेते हुए अब यहाँ पर कोचीन में खचाखच भरा हुआ स्टेडियम अपने स्टार्स को देखने आ गए हैं सारे, और वो डेफिनेटली एक एंटरटेन्ड हो गए। स्टार्स ने एक अच्छा परफॉर्मेंस दिया है यहाँ पर। वेल, केरला स्ट्राइकर्स ने 150 रन की बारी लगाई थी और उसके जवाब में चेन्नई राइनोज 105/3, अभी भी 46 रन बाकी 29 गेंदों में, कहीं भी जा सकता है ये गेम। विकेट नहीं गिरनी चाहिए, विकेट अगर इस वक्त गिर गई या विक्रांत की इस वक्त बहुत इम्पोर्टेंट है, उनका रहना ग्राउंड पे बहुत इम्पोर्टेंट है चेन्नई के लिए और केरला स्ट्राइकर के लिए उसकी विकेट लेनी इम्पोर्टेंट है। और ये उठा दिया है, देखना है गेंद ग्राउंड के बाहर, और एक और छक्का, एक इम्पोर्टेंट छक्का मार दिया है विक्रांत ने, काफी खूबसूरत शॉट, बहुत बेहतरीन शॉट, लॉफ्ट कर दिया लॉन्ग ऑन सर के ऊपर से और काफी बाहर दूर बाउंड्री लाइन के बाहर जाके बॉल गिरी और बेहतरीन शॉट, और एक इम्पोर्टेंट शॉट थी ये सर, क्योंकि विक्रांत की जो बारी है वो काफ़ी कॉन्फिडेंस देने वाली बारी है, उसकी बॉडी लैंग्वेज जो है वो बेहतरीन है, बॉडी लैंग्वेज से काफ़ी वो, और इस बार उठा दिया है, देखना है विकेट कीपर ले पाते हैं, बेहतरीन कैच ले लिया है, ये गेम चेंजर हो सकता है, ये कैच था जो केरला स्ट्राइकर को बहुत बहुत अहम कैच था, ये टॉप एज लिया विकेट कीपर ने, बहुत अच्छा पीछे भाग के जाके कैच पकड़ी है और इम्पोर्टेंट विकेट निकाली है केरला स्ट्राइकर ने और सारा स्टेडियम अपने कदमों पे खड़े हो गए हैं। विक्रांत एक बेहतरीन बारी खेलकर वापस पेविलियन लौट रहे हैं 77, और चेन्नई राइनोज नेल्सन पिचा, फिर से गेम हम कह ही रहे थे कि विक्रांत चेन्नई राइनोज को लेके जा सकता है, और तभी उसने एक खराब शॉट मारी और इस तरह वो आउट हुए। एक लेंथ बॉल, वापस एक छक्का मारने की कोशिश, पर सुपर्ब कैच कीपर के द्वारा, आसान नहीं होता अपने शोल्डर के ऊपर कैच लेना, और पीछे भागे करीबन 10 यार्ड पीछे भागे और एक अच्छा कैच ले लिया विकेट कीपर की इस कैच ने, फिर से केरला स्ट्राइकर को गेम में ले आए हैं।
नहीं तो विक्रांत उनसे गेंद छीनने में सक्षम हो जाता। हमने देखा था रमना 3 मैच खेले, 7 रन, ज़्यादा कुछ रन नहीं किए अब तक, एवरेज 7 की है, बहुत कम है। वो कैच के बारे में कहा जाए तो वीर मराठी जो पहले गेम खेल रही थी इसके पहले, उनके कीपर ने वो एक इम्पोर्टेंट कैच छोड़ दी थी और अभी केरला स्ट्राइकर्स के कीपर ने एक इम्पोर्टेंट कैच लपक ली। उन्होंने ध्रुव की कैच छोड़ी थी और ध्रुव ने बहुत बेहतरीन गेम खेली और मैच जिता दी। और यहाँ पे विक्रांत की कैच पकड़ के 16 ओवर 113 चार विकेट खोकर चेन्नई रहा। Nicofix CCL Season 4 powered by Parle 2020 Cookies and Panasonic, an exclusive radio partner, India's number one radio station 92.7 Big FM. Suno Sunao or Life Banao. Pinesh Kodieri, right arm medium, bowling from the Parle GN. Important over coming up. 4 over baki. 38 runs banane hai Chennai Rhinos ko. बट उनकी इंपॉर्टेंट विकेट चली गई है, विक्रांत चला गया है। 24 गेंदे बाकी, 38 रन। और एक रन कम हुआ, एक रन निकाला उन्होंने और 37 रन 23 बॉल। दोनों तरफ टेंशन फिर से आ गया है, चेन्नई राइनो और केरला स्ट्राइकर दोनों के। कितनी बार हमने देखा है कि एक विकेट मैच का पूरा पहलू बदल सकती है। इस तरह से एक अच्छा ओवर बैटिंग साइड पे ये 2020 फॉर्मेट में गेम बदल सकता है और एक लगता है कि वो कैच गेम चेंजर था और एक बेहतरीन कैच गेम चेंज कर सकती है। टेंशन लर्निंग ऑन एवरीबडीज फेस। 22 बॉल 36 रन, किस तरफ जाएगी मैच? जो प्रेशर में रिलैक्स रहेगा और होश संभाल के खेलेगा मैच वही जीतेगा। अच्छा शॉट बट डीप स्क्वायर लेग के पास, एक रन, उनको एक बड़ी ओवर चाहिए चेन्नई राइनोस को, एक 18 रन की ओवर या 20 रन की ओवर। ये सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग आप फॉलो कर सकते हैं ट्विटर पे @CCL। टेंशन ऑल ओवर द फेसेस, उठा दिए बट कोई सही तरीके से टाइम नहीं कर पाए विकेट पे। दिल की धड़कनें धीरे धीरे तेज होने लग गई है दोनों टीमों के सपोर्टर्स की। वन अच्छी फील्डिंग कवर्स में एक अच्छा रन बिता था। यहाँ पर एक अच्छी फील्डिंग काम में आएगी केरला स्ट्राइकर्स को, अगर उनको मैच जीतना है तो अगले 3 ओवर उनको जी जान लगा फील्डिंग करनी पड़ेगी। टॉप ऊपर देखे आए, ओ
बॉल नहीं किया, डीप स्क्वायर लेके फील्डर पकड़ सकते थे, लेकिन जो सर्कल के अंदर फील्डर थे उन्होंने भी ट्राई किया, लेकिन दोनों लगता है कॉल नहीं किया और गेंद दोनों के बीच में गिर गई, कैच बीच में गिर गई और बच गए। 17 ओवर में 121 रन और 4 विकेट चेन्नई राइनोस। सीजन 4 पावर्ड बाय पार्ले 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक। ये कंपैरिजन आप सामने, लास्ट बॉल लास्ट ओवर पे एक चांस था, टॉप एज लगी थी, स्क्वायर लेग का फील्डर पीछे जाते हुए, बट एक अच्छा प्रयास, एक अच्छा प्रयास, एक अच्छा ट्राई किया और हाथ को लग कर गेंद नीचे गिर गई। हालांकि वो कैच एक बेहतरीन कैच होता था। विवेक गोपन स्लो लेफ्ट आर्म बॉलर, एक विकेट ले चुके हैं पहले भी, उनका लास्ट ओवर करते हुए अब तक 22 रन दे चुके हैं और एक विकेट उन्होंने मौका मिला, मौका मिला था उनको, मौका मिला था केरला स्ट्राइकर को, क्या अगर कैच पकड़ लेते तो और प्रेशर चेन्नई राइनो पे बढ़ सकता था, लेकिन ठीक से जज नहीं की, मुझे लगता है थोड़ा बॉल के नीचे नहीं आया और बॉल थोड़ा कैच उनसे दूर होती गई यार, उन्होंने कोशिश की डाइव करके पकड़ने की लेकिन छूट गई उनसे कैच। अच्छा, अच्छी गेंद, थोड़ी सी टर्न हुई, डॉट बॉल आ गया। खाने की कोशिश, डीप स्क्वायर लेग पे फील्डर मौजूद और अच्छी फील्डिंग, वापस एक अच्छी फील्डिंग, यही एफर्ट चाहिए, यही इंटेंसिटी, यही एनर्जी चाहिए फील्ड पर इस समय। स्लॉग किया और डीप स्क्वायर लेग फील्डर ने अच्छी डाइव लगाकर 2 रन बचाए अपनी टीम के लिए। हर रन इंपॉर्टेंट होते जा रहा है जैसे जैसे गेम आगे बढ़ती जा रही है। ओह वेल बॉल्ड, वेरी वेल बॉल्ड, और रेफर किया है ऊपर स्टंपिंग के लिए, और मुझे फर्स्ट इंप्रेशन इज आउट, वी हैव टू वेट एंड वॉच, नो बॉल is not the issue, let's move on. आगे सर सर सता, well it's a close call, it's a close call isn't it, very close call, बहुत ही close है। It's not clear. Back foot is on the line, whether there is slight doubt in the umpire's mind. Agar ye aapko conclusive bata dega, the foot is on the line, it's outside the line now, it's on the line now, and the line belongs to the umpire. Now we'll have to wait and watch, jab uska pair uth raha hai और बेल का गिरना।
विकेट कीपर ने अच्छी स्टंपिंग की है, लेकिन डिसीजन पेंडिंग है अभी। बहुत क्लोज कॉल है, वो नॉट आउट दिया गया है। केरला स्ट्राइकर्स ने अपील जरूर की थी पर नॉट आउट करार दिया थर्ड अंपायर ने। 130 पे चार चेन्नई राइनोज। ये मैच अभी भी किसी भी तरफ जा सकती है। 28 रन चाहिए, 15 गेंदे बाकी। रमन्ना जो 5 रन पर बैटिंग कर रहे हैं और शरण 9 पर। बल्कि इस बार नहीं चुके। इस बार विकेट कीपर नहीं चुके और उन्होंने बहुत अच्छी स्टंपिंग की और बैट्समैन खुद ही वॉक करके बाहर चले गए। बेहतरीन बॉल टर्न हुई और बहुत बड़ा शॉट खेलने की जान की कोशिश में बैट्समैन चूक गए। बहुत अच्छी स्टंपिंग, फिर से वही शॉट अटेम्प्ट किया था और इस बार नहीं चुके विकेट कीपर। उन्होंने बेल्स क्लिप कर दिया और 123 पे 5। काफ़ी अच्छी गेंदबाजी गोपन जो अपनी आखिरी ओवर कर रहे हैं। बहुत ही बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं। लेफ्ट आर्म स्पिनर हल्की फेंक रहे, थोड़ी खींच कर फेंक रहे, स्पिन भी कर रहे। विकेट कीपर ने कोई चूक नहीं की इस दफा। देखिए एक और बार प्ले एंड मिस। रमन्ना मिस कर रहे हैं। 18 ओवर 123 रन 5। रन के विशाल स्कोर चेस करते हुए चेन्नई राइनोज स्टैंड आउट परफॉर्मर थे विक्रांत, जो कि 77 रन बनाकर सिर्फ 50 गेंदों में वापस चले गए पवेलियन में। उसको साथ दी थी अच्छी विष्णु ने, 30 गेंदे पर 30 रन बनाए थे। 123 पे 5। अभी भी चेन्नई राइनोज को 28 रन चाहिए 12 गेंदों में। और कोडियरी कि काफी हैंडी बॉलर है, वो अपनी आखिरी ओवर करेंगे। 3 ओवर 4 डॉट बॉल किए उन्होंने अब तक और 19 रन देकर कोई विकेट नहीं लिए। इंपॉर्टेंट ओवर। एक रन लॉन्ग ऑन की तरफ मिला उन्हें। केरला स्ट्राइकर को इस पोजीशन में लाने के लिए मुझे लगता है कि विकेट कीपर का बहुत बड़ा योगदान है। एक अच्छी कैच पकड़ी, स्टंपिंग की और बहुत बेहतरीन कीपिंग कर रहे हैं वो और प्रेशर में अपना संतुलन नहीं खो रहे। बिल्कुल बिल्कुल। और 11 ओवर 11 बॉल 27 रन चाहिए। और
ये ओवर है, ये ओवर बड़ी होनी चाहिए। और एक और बार हमने देखा है केरला स्ट्राइकर्स जी जान लगाकर फील्डिंग कर रहे हैं, बेहतरीन फील्डिंग। ये देखिए प्रेशर में, हम कहते हैं कि गॉट हंट इन पेयर, और वहां पे लॉन्ग ऑन पे फील्डिंग, सुपर फील्डिंग, और लगा दिया ये चौका, टेरिफिक शॉट एट दिस टाइम ऑफ द गेम। खराब गेंद थी, लेग स्टंप के बाहर जाती हुई, और बहुत बढ़िया शॉट लगा के थोड़े रन्स का प्रेशर कम किया एक बाउंड्री के साथ। नो बॉल 21 रन। वॉच ऑल द एक्शन ऑन youtube.com/CCL पे। अभी विगेन बन सकती है चेन्नई राइनोस को, ये ओवर काफी महत्वपूर्ण है। वेल बोल्ड, वेरी वेल बोल्ड, faster one, quicker one, outside off stump, straight into the pocket crease. बेहतरीन लाइन डाल रहे हैं, उनकी बल्ले की रीच के बाहर रख रहे हैं, और थोड़ी लो भी रहेगी, और शाम मिस कर गए। विकेट कीपर की अच्छी कलेक्शन, अपील की लेकिन आउट होने के चांस नहीं थे। और उठा दिया है लॉन्ग ऑन की तरह, और ये देखिए केरला स्ट्राइकर्स की फील्डिंग हैज बीन आउटस्टैंडिंग एंड स्ट्राइकिंग। 19 ओवर्स गॉन, 132 फॉर 5। गोवा निकोफिक सीसीएल पावर्ड बाय पार्ले 2020 कुकीज एंड पैनासोनिक, इंडिया का नंबर वन रेडियो स्टेशन बिग एफएम एक्सक्लूसिव सीसीएल के पार्टनर हैं। 92.7 बिग एफएम, सुनो सुनाओ लाइफ बनाओ। आखिरी ओवर 19 रन चाहिए, और पब्लिक का पैसा वसूल, केरला स्ट्राइकर्स एक अच्छी पोजीशन में, 19 रन चाहिए चेन्नई राइनोस को, और देखना यह है कि आखिरी ओवर कौन करता है। 6 गेंदे 19 रन, 5 विकेट हाथ में है रहमान के हाथ में गेंद, और आखिरी ओवर रहमान करेंगे। एक विकेट ले चुके हैं, 18 रन दे चुके हैं ऑलरेडी अपने दो ओवरों में, तो ये ओवर काफी इम्पोर्टेंट। 3 बेहतरीन स्ट्रोक्स लग गए तो ये गेम फिर से चेन्नई के पास आ सकती है, इस वक्त तो उनसे दूर जाती जा रही है। देखना ये है कि गेम कौन ले जाएगा। एज, और ये हवा में, और एक और अच्छा कैच। आज केरला स्ट्राइकर्स कहीं भी नहीं चुके हैं, फील्ड में एक बेहतरीन प्रदर्शन दिया है फील्डिंग का, और ये देखिए रहमान की गेंद आउटसाइड ऑफ स्टंप, रमन्ना चाहते थे कवर्स के ऊपर से मारने के लिए, और अगेन ओवर द शोल्डर कैच पकड़ा है।
कोडियारी ने और रमन्ना 6 रन बनाकर पेवलियन में वापस 132 पे 6। उठा दिया है और मिड विकेट के ऊपर से जस्ट बच गए हैं। कैच हो सकती थी, थोड़े और छलांग ऊंची होती तो, और बैट्समैन ने 2 रन ले लिए। 4 बॉल 17 रन, 2 रन से कुछ नहीं होगा यहां पर। 3 चौके या तो 2 छक्के चाहिए अगली 2 गेंदों में। साइड ऑफ स्टंप गेंद और वाइड करार दिया है अंपायर पठानिया ने। हालांकि वो गेंद मुझे लगता है वो वाइड के लाइन से काफी अंदर थी, ये देखिए काफी अंदर थी, विद इन द लाइन। पठानिया एक जाने माने अंपायर है, फर्स्ट क्लास क्रिकेट भी अंपायरिंग करते हैं। बॉलर पे भी प्रेशर है लेकिन रिलैक्स रहेंगे तो अच्छी गेंद पर, और अंपायर पे भी प्रेशर। अच्छा बॉल ऑफ स्टंप के बाहर, रीच के बाहर रख रहे हैं, बैट्समैन के रीच के बाहर रख रहे हैं, वो मिड विकेट की तरफ मारने की कोशिश कर रहे हैं और बॉल ऑफ स्टंप के काफी बाहर डाल रहे हैं ताकि उनके रीच के बाहर रहे। 16 रन अभी भी चाहिए चेन्नई राइनोस को, 6-6 और 4 बस मैच खत्म। ऊपर उठा दिए और बिल्कुल टाइम नहीं कर पाए वो शॉट, और सारी पब्लिक को अभी पता चला है कि केरला स्ट्राइकर्स जीत सकती है ये गेम, प्रोवाइडेड नो बॉल्स एंड नो वाइड बॉल्स। बिल्कुल सही है, अब वाइड और नो बॉल ही इन्हें मैच हरा सकते हैं। केरला स्ट्राइकर उछाल दिया है मिड ऑफ की तरफ 1 रन के लिए। बेहतरीन बॉलिंग रहमान की, बहुत सुपर बॉलिंग, उसने 2 विकेट लिए 23 रन देकर, और आखिरी गेंद 14 रन, इम्पॉसिबल टारगेट फॉर चेन्नई राइनोज। ग्लूमी फेसेस इन देयर डगआउट, दे हैड द मैच इन देयर हैंड्स, ट्राइज टू हिट इट हार्ड पर 1 ही रन मिलेगा और केरला स्ट्राइकर्स ने ये मैच 13 रन से जीत ली है। ये देखिए आपके सामने सारी टीम आ गई है ग्राउंड पर, और उनके होम ग्राउंड पर उन्होंने चेन्नई राइनोज जो कि एक कॉन्फिडेंट टीम है, एक कंसिस्टेंट टीम रही है सीसीएल में, उनको हरा दिया है अपने ही होम ग्राउंड पर। नजारे अविस्मरणीय है आपके सामने। केरला स्ट्राइकर प्रेशर में थे लेकिन उन्होंने अपने होश नहीं गवाए और बॉलिंग अच्छी करते गए, फील्डिंग में अच्छा प्रदर्शन किया, और जैसे ही विक्रांत की विकेट गिरी और गेम केरला स्ट्राइकर के तरफ आने शुरू हो गई।
great shot, super drive, very good looking, square cut, on the very good stuff. You know, पूरे field की तरफ उन्होंने बनाया है shots और पूरे अपने wrist और body को twist करते हुए, what a great shot, getting into it. Vikrant really आज के star थे as far as batting is concerned from Chennai Rhino side और Kerala के side से of course there was Binny. इसके बारे में हम आपको बहुत जल्दी बताएंगे भी और दिखाएंगे भी. Tremendous amount of fours out there, और उसके साथ साथ how can we leave behind the sixers? तो चलिए देखते हैं what those sixers look like. Have a look. You know, well, when talking about sixers एक ऐसी चीज होती है जिसमें पूरी बॉडी की दम के साथ साथ एक टाइमिंग भी बहुत जरूरी होती है. These were the great shots which were hit by these Chennai Rhinos, लेकिन unfortunately they were not enough. अगर वो एक या दो एक्स्ट्रा सिक्सर्स हिट कर लेते तो एट द एंड ऑफ द डे इट वुड हैव बीन ग्रेट. सो हैव अ लुक एट द सिक्सर्स पैकेज. एज आई सेड, अ ब्यूटीफुल शॉट, बॉडी, सोल एंड टाइमिंग. लुक एट दिस क्लीन शॉट, इससे बेहतर होता नहीं है. महेंद्र सिंह धोनी की याद आ गई, सीधे शॉट जो बिल्कुल. एंड ऑफकोर्स लुक एट दिस वन. You know, विक्रांत ने अपने पूरे बॉडी को और अपने पूरे टाइमिंग के साथ गैप्स में हिट किया. एंड दिस वन वॉज एब्सोल्यूटली माई फेवरेट फ्रॉम द सेंटर ऑफ बैट. वाओ, अमेजिंग. जितने सारे फोर्स उतने सारे सिक्सेस. इट कुडंट हैव बीन बेटर देन दैट. और लास्ट मिनट में व्हेन इट लुक लाइक चेन्नई राइनोज वर रनिंग अवे विद द गेम, देन केम द ट्विस्ट. And that's when Kerala strikers really struck gold. And at the end of the day, it was absolutely fantastic. You know, कभी किसी ने करीबन 12वें या 10वें ओवर में कभी ये सोचा नहीं होता कि Kerala strikers actually इस गेम को जीत सकते. But cricket is a funny game. 20 overs में कुछ भी हो सकता है. और exactly यही हुआ. A real, real treat for all these guys who had come to see their home team. और मैं at least 10 या 15% श्रेय देता हूं यहां के जो beautiful crowd है जवाहरलाल नेहरू international stadium में. And there were lots of wickets also. So let's have a look at the wickets. Catch it. The first wicket was of course Vishal, out for 7. Got Pillai, a nice comfortable catch. Uske baad Vishnu, jo bahut hi well settled the, 30 par out ho gaye. A really nice catch at the end of the day. And of course Prithvi was LBW. And after that Vikrant, the man in form, 77 and 50, caught by Benny, the other man in form. A great, great performance by Vikrant. You can't let go of that. Charan was stumped behind, and of course there was Raman, 6 for 6, and a lovely catch on the pitch. Ladies and gentlemen, welcome to the presentation ceremony of a fantastic match. That's what you call drumming up home support. A big thank you to the people of Kochi once again for attending in very large numbers, and of course a very special thank you to the drummers who kept it on and on and on, and I'm sure they are responsible in very large measure of the home team coming up trumps towards the end. It was a come from behind victory, first with the ball and first with the bat and then with the ball. Let's just have a quick look at our presentation party. To my left, the director of CCL, Mr. Thirumal Reddy. From Daikin, Mr. Gaurav Malik, who are the chief sponsors of the Kerala Strikers. We also have the co-owner of the Kerala Strikers, Mr. Priyadarshan, here with us. Congratulations. We have from the Chennai Rhinos, Mr. Shrikant. From Carbon Mobiles, the GM, Mr. Biju Menon. Thank you for your support. We also have Rajesh Hebbar as our mascot, Yamraj. Thank you, Rajesh, for your hard work today as well. Time to give away the awards. Let's begin with our first one. Can I please ask Mr. Biju Menon to step forward with the device? The Carbon Kamal catch. In fact, two of them. Take your pick. Both for fabulous, and both belong to the captain of the Chennai Rhinos, Vishal. Congratulations. Wonderful catches. Well done. I know you'll be disappointed, but thank you for the smile. If you want to stay, we'll have you stay, but we'll talk to you a little later. We also have the Parley Power Player of the Match Award to be given away by Mr. Priyadarshan. If you'll step forward, please. There it is. That's the Parley Power Player of the Match, and that also goes to
the Yellow Brigade, Vikrant. Congratulations. Come on up, Vikrant. It's for you, the Parley Power Player of the Award of the match. Thank you, Pradarshan. Next, of course, the Daikin, coolest player of the match, to be given away by Mr. Gaurav Malik. If you step forward, Mr. Malik. There you are, right in the center, just right there. And the coolest player of the match for his display with the bat earlier on and later with his slow left arm bowling, Santosh Slibba. Our Daikin coolest player of the match. Congratulations. Excellent effort, both with the bat and the ball. And that brings us to our final award, the Man of the Match award. Before which, can I please invite one captain's here with me. Rajiv Pillai, if you'll come on up please for a quick chat before we give our Man of the Match award. Right here along with me, Rajiv. Sorry about the limp, but I hope you're okay. With your permission, first the captain all the way from Chennai, Vishal, for three quarters of the match. You had it won. Suddenly it just slipped through. Welcome to Chennai Rhinos. No, but you're such a good team, Vishal. Come on, don't underplay it. No, it's all about T20. That's a cliche statement we always say. Both the teams were equally competitive. And of course, yes, if a few mistakes would have been mended, definitely the result would have been different. But I'm so happy that the best team won today. But really an amazing effort by the opposition, because first they should have really been shot out for 120, they made 150. Then of course you should have beaten them by two or three overs and it suddenly slipped through. Yeah, I think they bucked up. I think they also realized that they're a little short in runs. They bucked up in the last two overs and they kept the game going right from ball one. So that's Vishal, a word for the home support. Ellorkum vanakkam. இங்க வந்திருக்கும் அத்தனை பேருக்கும் ரொம்ப ரொம்ப நன்றி. Thank you, God bless. And of course your final match is going to be a tough one, do or die against the Bhojpuri Dabangs, so some special preparation perhaps. Yeah, looking forward to more of carbon mobiles and yeah, we are going to give it our best. We are going to give it our best over there. Yeah, Vishal, you know what we really appreciate is your smile at the end of a tough match. Congratulations and good luck for the next one. Rajiv, step up. First thing we want you to do is to thank everybody. They came here in very large numbers and that tremendous drumming kept you going. So in the local language, please, a big thank you. Ellarkum valare adiyam nandi und kai ninnu poya valsaramaana ningal ella kooda inna support cheedittana tirichu pidichirunna. Thank you, thanks a lot. All right, Rajiv, now a couple of tough questions. First, that aerial shot you dropped once, went for it again, not much with the bat today, not much with the ball, but I hope you sleep well. Thank God. I mean, the bowlers played their part. Manikuttan, Santosh Slibba, Binish, Vivek, Shafiq, everybody contributed and there were some amazing catches taken. The fielding was overall good. Thanks to a complete effort from the team, we got it back. And I'm not going to forget the amazing effort by Arun Benido. He lifted us just like that. Without question. You know, one thing I must compliment you on today. Sure, there were a few slip-ups in the field, but towards the end, tremendous commitment in the field. That's something new from the Kerala strikers. In fact, that's the first time people are seeing it. We are always committed. I know you are. Okay, through now to the knockout round. Lots of expectations. They will be rising and you will not get this home support again. Exactly, but we are not going to be short of any support in any of the grounds we play. Malayalis all over the world support us from everywhere they come over and support us. Without doubt, the Kerala strikers are around the world and in large numbers. Rajiv, I know it's going to be a long, long night of celebration. Thank you so much. Congratulations on behalf of the team. And that, of course, leaves us with only our final award. It goes, can I please ask Mr. Thirumal Reddy to step in the center to give our Man of the Match award. He came from nowhere and scored a blistering 70-odd. Without doubt, for lifting the Kerala strikers today, it is Arun Beni! Fantastic, fantastic match, Arun. Not just with the bat, Arun, but with your wicket keeping as well. Congratulations. A big thank you to the presentation party. Thank you very much for all of you to be here. No speech today, but just want to congratulate you once again. Unless you want to say a word, yeah. A word.
It's not my victory, it's a victory of my wife Lizzie, and it's a victory of Mohanlal, who has been calling here all the time and asking every over, and he was so tense. Though Mohanlal is not here, I think it's his victory and the victory of Lizzie Priyadarshan, who actually had the plan to make this team. Thank you. Well, that's very modest and generous of you. So let's dedicate this victory of Kerala Strikers to Lizzie Priyadarshan and Mohanlal, who couldn't be here today, but I'm sure you were here in spirit. That's all from the presentation arena. Big thank you to you all. Back to the studio. Fantastic. Benny. Jaisa maine kaha tha, aaj din sirf Benny aur Benny ka hai. And that's what it's all about. 74 brilliant knock aur mere hisab se wohi farak tha jeet aur haar ke beech mein. It's been a great day of cricket yahan Kochi Jawaharlal Nehru mein, and let's see what's in store for you next week. Here you have it, CCL match 13, Veer Marathi versus Mumbai Heroes, arch rivals. 15 February ko aap ye dekh sakte hain 3 baje se live from Hyderabad. Aur uske baad jo match hai wo hai Telugu Warriors versus Karnataka Bulldozers. This is going to be a great match. 15th Feb, 7 PM, live again from Hyderabad, CCL match number 14. So there you go, ye bahut hi romanchak aur bahut hi badhiya din yahi par hame samapt karna padega. हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आपने हमारे साथ ये मैच देखा, लेकिन बॉस बोलना पड़ेगा कि लास्ट मैच में बॉस बहुत एंटरटेनमेंट मिला. That's what we're all about. CCL is equal to entertainment. लेकिन फिलहाल दिस इज विशाल मल्होत्रा सेइंग गुडबाय फ्रॉम कोचीज जवाहरलाल नेहरू इंटरनेशनल स्टेडियम फ्रॉम गॉड्स ओन कंट्री केरला. विशाल मल्होत्रा सेइंग गुड नाइट.